लगा बाण फिरां तड़फेंदी, तन विच ताकत रही ना मूले, रो रो हरफ पछाणी दा, मित्रां दी मिजमानी खातर दिल दा लहू छाणी दा। साडे मित्र प्यारे नैन सुख जी, जिन्हां इस पंजाब वासियां लई बल्कि धरत वासियां लई अपने सुखन नूं दिल दा लहू दे के उणिया बुणिया जोड़िया सवारिया, ते इन्ने सुचे सच्चे ते सुचजे ते बड़े नाबरी रंग ढंग दे नाल के जिहदी मिसाल नहीं दित्ती जा सकदी, अपनी मिसाल आपने और इहदी मानता जगत भर विच होई। पंजाबी जिहड़ा लिटरेरी अदबी जगत है उहदे विच होई, जिन्ना भी उच्चा मान सन्मान इस धरती ते पंजाबी बोली या पंजाबी अदब लई है वह मान सन्मान इन्हां ने खटिया। दो वारी इन्हां टाहां अवार्ड अदबी अवार्ड जिहड़ा उह जितिया कैनेडा तों, ते इस वारी ते पहला अवार्ड आया, ते इह साडे पंजाबी अदब की एक चढ़त है और उस चढ़त नूं उस माण नूं असीं अज सैलीब्रेट करन लई इन्हां नूं वधाई देण लई इन्हां दे सुखन दा रंग मनाउण लई इन्हां दी हस्ती दे समझ लो कि एक जस सोले भी गाण दी गल बनदी है कि इह भी साडे इन्हां दा काम भी कोई अदबी सुरमियां तों घट नहीं है। सो मैं अगा गल अज टुरदे हां ते बड़ी ही सुरंगली कलात्मक रूप जिना इलम दे नाल अदब नाल रक्स नाल गायकी दे नाल बड़ी रूहानी जुड़त मान जो बीना जवाद जी जो अज दी संगत दी प्रधानगी करनगे अज दे इस मेले दी, उस अपनी सीट ते बैठे ने। ते जी साडे माणमती बड़े जाने पछाने इस मुल्क दे कानूनदान सूझवान विचारवान महान आफत साकी जी, उन्होंने भी कहांगा कि उचेचे परौने के तौर पर अपनी नशीस संभालन। ते हुण मैं साडे मेली साडे बेली साडे बहुत अपने जिन्हां लई असीं ये मेला लाया सजाया उन्हां नूं बुलावांगा बहुत सारियां ताड़ियां च बड़ी मुहब्बत च जनाब नैन सुख जी। ते हुण मैं बुलाउना जिहड़े अज इत्थे आर पैक करदे ने जिन्हां ने सारे सबब वसीला बनाया सानूं रल के अपने मित्र दे अपने सुखनवर दा दी गल करन लई उहनूं मान सन्मान देण लई उहनूं वधाई देण लई जिन्हां ने ये काम ये समझ लो कि एक कट्ठ जोड़िया। डी जी ने पिलाक दे मोहतरमा सुगरा सदफ जी, नहीं मेरा ख्याल है चलो हल्की जी एक ढोल दे डगे दे नाल इन्हां दा स्वागत कर दिंदे आं। ताड़ियां Thank you.
ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਵੀ ਹੋਰ ਲੋਬੀ ਦਰਵੇਸ਼ਾ ਢੋਲੀਆ ਐ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਖੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਯਾਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਸਾਨੂੰ ਗੋਡੇ ਗੋਡੇ ਚਾ ਵੈਸੇ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨੋਈਏ ਤੇ ਅਜੇ ਤੀ ਬਣਾ ਲਈਏ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਬਣਦਾ ਤੇ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਅਸੀਂ ਕਈ ਖੁਸ਼ ਰੰਗੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਡਾਕਟਰ ਸੁਗਰਾ ਸਦਫ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਜ਼ਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨੱਚ ਲਈਏ ਗਾਈਏ ਹੁਣੇ ਦਿਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਗੱਲ ਵੱਧ ਜੇ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਆ ਜਾਈਏ ਸਭ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸੁਗਰਾ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਅਨੈਨ ਸੁੱਖ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਮਦ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਗੱਲ ਟੁਰੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਲਿਸਟ ਲੜੀ ਲੰਬੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁਝ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕੁਝ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਆ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏ ਜਿੰਨੀ ਢੁੱਕਵੀਂ ਹੋ ਜਾਏ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਆਪਣੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਹੋਰਾਂ ਲਈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ ਕਿੱਕਰ ਅਤੇ ਅੰਗੂਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਸੀ ਬਤੌਰ ਚਲੋ ਕਿਤੇ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਵਕੀਲ ਹੋਏ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ 1992-93 ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਦੋਂ ਕੁੜਤਰਾਂ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਰੱਤ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਲਿਖਦੇ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਤਲੁਕ ਹੈ ਪਿਆਰ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸਾਂਝੀ ਸੰਗਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਬਤੌਰ ਸ਼ਾਇਰ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵੇਲਾ ਬੜਾ ਅਨੋਖਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਿੱਕਰ ਅਤੇ ਅੰਗੂਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੈ ਵੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਇਰ ਤਾਂ ਕਿਧਰੇ ਉਹਲੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਦੋ ਨਜ਼ਮਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਵਧੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣੀਆਂ ਵੀ ਸਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਤੇ ਉਹ ਅਜੋਕੀ ਸਾਰੀ ਵਾਰਤਾ ਬਲਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਤਵਾਰੀਖ ਦਾ ਵੀ ਅਹਾਤਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਲਿਖਤ ਰਾਹੀਂ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਸਿੱਕਾਬੰਦ ਰਾਈਟਰ ਵਾਂਗੂ ਜਿਹਨੇ ਲੇਖ ਵੀ ਲਿਖੇ ਜਿਹਨਾਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਿਹਨਾਂ ਰਿਸਰਚ ਔਰ ਖੋਜ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਿਹਨਾਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਵੀ ਲਿਖੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਵਲ ਵੀ ਲਿਖੇ ਔਰ ਹਰ ਕਿਤਾਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਥਾਂ ਬਣਾਈ ਪੰਜਾਬੀ ਅਦਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਉਹ ਥਾਂ ਮੁਕਾਮ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਬਣੀ ਔਰ ਉਸ ਥਾਂ ਮੁਕਾਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਬੈਠੇ ਵੀ ਹਾਂ ਠੀਕਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੀ ਛਪੀ ਉਥਲ ਪੁਥਲ ਛਪੀ ਫਿਰ ਮਾਧੋ ਲਾਲ ਹੁਸੈਨ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਵੇਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਵਲ ਬੜਾ ਜ਼ਖੀਮ ਨਾਵਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਬੜਾ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਪੂਰੀ ਇੱਕ ਤਵਾਰੀਖ ਹੈ ਸਾਡੀ 500 ਸਾਲ ਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਆਏਪੁਰੇ ਦੀ ਵਾਹ ਅਤੇ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਨੇ ਟਾਹਾਂ ਐਵਾਰਡ ਜਿੱਤਿਆ ਔਰ ਪਹਿਲਾ ਐਵਾਰਡ ਜਿੱਤਿਆ ਔਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਿਸੇ ਲੇਖਕ ਦਾ ਨੂੰ ਉਹ ਐਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਜੋਗੀ ਸੱਪ ਤਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਧਰਤੀ ਪੰਜ ਦਰਿਆਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਪਰਖ ਪੜਚੋਲ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾੜਿਆਂ ਮਾਤੜਾਂ ਨੇ ਮਾਣਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕੇਲ ਦਾ ਖਲਕਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਡਿਆਰਾਂ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਬਜ਼ਾ ਛੁਡਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਰਾਹੀਂ ਸੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸੁਗਰਾ ਸਦਫ ਜੀ ਇੱਕ ਮਹਿਕੀਲਾ ਜਿਹਾ ਅਹਿਸਾਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ਬੂ ਉਹ ਫੁੱਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਲਾਮਤ ਰਵੋ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਭ 'ਤੇ ਕਰਮ ਹੋਵੇ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿਣ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਐਵਾਰਡ ਜਦੋਂ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਰੰਗੇ ਗਏ ਹਾਂ
क्योंकि पहली बारी इस पंजाब नूं इतने वड्डे मान सम्मान नाल नवाजिया गया और साढ़े विचों एक जी ने पूरी दुनिया नूं दस्या कि पंजाबी जड़े ने तखलीक दे मैदान विच अपना किड्डा उच्चा मुकाम रखते ने। मैं नैन सुख नूं बड़ी मुहब्बत नाल मुबारकबाद पेश करनी हाँ। उन्हां दी जिहड़ी लिखत है वह हमेशा ही एक तरगीब देंदी है सोचण दी और फिर उहदे जिहड़ी खूबसूरती है यानी पढ़दे होया तुसीं उहदा जिहड़ा एक जमालियाती पहलू है तुम्हें मुतासर होंदे हो। आप साकी साहब नूं बड़ी मुहब्बत नाल जी आइआं नूं आखनी हाँ। ये वो लोग ने कि जिहड़े सिर्फ जिसम नहीं रखते रूह ते दिमाग रखने वाले लोग ने, क्योंकि अजकल असी जिस तरह की सूरत हाल चाँ उहदे विच सानूं बाज़कात लगता ही नहीं कि असी इंसानों के दरम्यान जिंदा हाँ। तो इन्हां दी वजह तो इंसानी कदरां जिहड़ियां ने वो बाकी ने। बड़ी मुहब्बत नाल बीना जवाद नूं जी आइआं नूं आखनी हाँ। जवाद साहब तो असी पहले ही बड़े मुतासर हाँ और बीना जवाद नूं भी जदों दी मैं मिली हाँ तो बड़ी इन्हां दी ज़ात तो मुतासर हाँ। जदों प्रोफेसर जुबैर साहब और असी गल कर रहे सां कि सदारत कौन करे और जदों इन्हां दा नाम लिया उन्होंने तो मैं कहा कि इस नवेकली किताब इस नवेकले अवार्ड लई इस तो वड्डा नाम नहीं हो सकता सी। ते अल्लाह करे कि इहो जिहियां खुशियां दोबारा सानू नसीब होंदियां रहन सब नू बहुत जी आयां नू। और अफसल साहिब नू मैं दस्सिया कि घट बोल के भी बहुतियां गल्लां कीतियां जा सकदियां ने जी। बिस्मिल्लाह। ते इस लिए असीं मिण मिथके चलांगे ते पता नहीं लगता हुण किन्नी सारे दोस्तां दी तरतीब है ते भी कित्थों गल शुरू करिए। ते जिन्होंने ना काफ़ी अरसा पंजाबी संगत चलाई और इन्हों बहुत सारी बारी इन्होंने इतने संगत को चलाया प्रिजाइड किया नैन सुखरां अपनी चीज़ा भी पेश कीतियां वो जेडे चला रहे संगत यूसुफ पंजाबी जी वो भी अज के गलबातियां दे विच शामिल ने। मैं चाहवागा कि यूसुफ पंजाबी होरी आन ते आके अपने विचार सांझे करन जी। बहुत शुक्रिया साहिबे सदर दी इजाजत नाल कि आओ नहीं सही और रल दियो नहीं वधाई। वधाई देना एक शुकराने दा अमल है और शुकराने दा अमल बंदे नूं बड़ा सुखाला करता है, बहुत सौखा करता है। जदों असीं किसी का शुक्रिया अदा कर रहे हुंदे आ और वधाई फकीरी अमल है और फकीरी अमल तो हमेशा फकीर तो शुकराने के अमल में ही रहिंदा है। जिस तरह कायनात नूं वेखदा है, जिस तरह रंगां नूं वेखदा है। सो नैण सुख ना ही एडा सोहना प्योरिटी खलूस और सचो सच जिदा ना नैण सुख होवे तो फिर उहदी कलम विचों भी ऐसा सच निकलता है जो साडे वसीब दे रूप नूं होर वाजे करता है, होर नितारता है। असी जदों इन्हां दीआं कहानियां पढ़ने हैं या नावल पढ़ने हैं लिखना पढ़ने हैं तो उहदे विच सिर्फ एक चीज़ सानू सिर्फ फिक्शन नहीं मिलता, सानू लिटरेचर नहीं मिलता, उहदे विच उहदे बैकग्राउंड विच बहुत सारे हवाले हुंदे ने। मैं इन्हां दी लिखत नूं पढ़ के बहुत सारीआं चीज़ां नूं पढ़ना चाहिया। यानी जिवें इक खास साडे वसीब दे ओह लफ्ज़ साडे वसीब दे ओह रंग जो शायद साढ़े कोलों परोखे होंदे ने असी कदी उन्हां ते गौर नहीं कीता हुंदा। सो इन्हां दी लिखत विच तीन चीज़ां हुंदियां ने कि एक तारीख नूं नाल लैके टुरदे ने बहुत सोहणे अंदाज़ दे नाल, दूसरा जो लिख रहे ने वह अजोका जो पस मंजर चल रहा है सियासी बैकग्राउंड है उहदा टच भी नाल हुंदा है। उहनूं लैके तुरन दे नाल नाल जदों इन्हां दी असी कोई कहानी पढ़ने हां तां मैं कहिंदा कि लम्मी नज़म पढ़ रहे हैं। मैनूं माण ते है सी पंजाबी होण ते पंजाबी वसेब और पंजाबी पंजाबी धरती ते जम्मण ते, लेकिन इन्हां दीआं लिखतां पढ़ के मैनूं इह भी पता सी कि पंजाबी वाहिद ऐसी जबान है दुनिया दी जो नज़म विच है। जदों असीं बोलने हां ते असीं नज़म विच ही बोल रहे हुंदे हां, उहदे च किधरे असीं इधर उधर नहीं हुंदे। लेकिन इन्हां दीआं कहानियां एक लम्मी नज़म दी तरह ने, जिवें असीं इक मुसलसल एक शायरी पढ़ रहे हैं और कभी कभी इन्हां दी कोई लाइन पढ़दे होया बंदा खलो जांदा और सौ वारी सोचण ते मजबूर हो जांदा है। उहदे मुख्तलिफ रंगां ते मुख्तलिफ शेड्स ते तां अवार्ड ते है
ਮਿਲਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਬੜਾ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਵਾਸਤੇ ਲਿਖਤ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਟਰੇਚਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਲਮੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਐਸਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਲਿਖਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਵੱਡਾ ਐਵਾਰਡ ਹੈ, ਇੱਕ ਐਸਾ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਦਾ ਤਾਜ ਹੈ, ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਹੈ। ਜੋ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੰਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਇੱਕ ਆਲਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਲੱਗੇ ਹੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਅਲ ਮੁਖਤਸਰ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਬੈਠੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਫਨਾ ਫਿਲ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਲਿਖਾਰੀ ਨੇ, ਕਹਾਣੀਕਾਰ ਨੇ ਜਨਾਬ ਇਫਤਖਾਰ ਮਿੱਤਰਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿਵ ਰਾਈਟਰਸ ਵੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹੜੱਪਾ ਵਾਸੀ ਸੁਲੇਖ ਸੰਗਤ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਤਨਜ਼ੀਮ, ਉਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ, ਪੰਜਾਬੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਨੈਣ ਸੁੱਖਰਾਂ ਬਾਰੇ ਕਰਨਗੇ। ਇਫਤਖਾਰ ਮਿੱਤਰਾ ਜੀ ਜੀ, ਦੋਸਤੋ ਸਭ ਵਿਸਤਾਰਤ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸੁਗਰਾ ਸਦਫਰਾਂ ਨੂੰ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਮੁਬਾਰਕ ਔਰ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੈਣ ਸੁੱਖਰਾਂ 'ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਿਆ। ਐਵਾਰਡ ਦਾ ਪਤਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਚੱਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਾਸ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਵਧਾਈ ਇਕੱਠ, ਇਹਨੂੰ ਵਧਾਈ ਇਕੱਠ ਬਣਾਉਣਾ ਇਹ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਕਰ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਡਰ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਰੇ ਕੀ ਕਹਿ ਜਾਏਗਾ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਦੀ ਲਿਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਣਾ। ਹਾਂ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਮੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਾਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਥਾ, ਰੋਗ ਵਿਯੋਗ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਦੀ ਵੇਲ, ਐਵੇਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਥਾ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਈ ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲ, ਉਹ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਪਰਸੋਂ ਬੜੇ ਚਿਰ ਪਿੱਛੋਂ ਅਦਬੋ ਅਦਾਬ ਦੇ ਗੜ੍ਹ ਪਾਕ ਟੀ ਹਾਊਸ ਜਾਣ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਇਰਾਦੇ ਪਾਰੋਂ ਨਹੀਂ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਬੀਵੀ ਅਤੇ ਨਿੱਕਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਹੀ ਸਨ ਅਤੇ ਅਨਾਰਕਲੀ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਬਾਝੋਂ ਕੋਵਿਡ ਦੀ ਵਬਾਹ ਆਉਣ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਪਾਕ ਟੀ ਹਾਊਸ ਅਜਿਹਾ ਉਜੜਿਆ ਕਿ ਮੁੜ ਉਸ ਦੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਵਾਪਸ ਨਾ ਸਕੀਆਂ। ਘਰਵਾਲੀ ਨਿੱਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਟੀ ਹਾਊਸ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ 'ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਗਾਦਰੀ ਅਤੇ ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਬੋਲੀਆਂ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਬਾਹਮਣਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਨਾਲ ਉਹ ਕੰਧਾਂ ਭਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਫੋਟੋਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ੂਦਰ ਦੀ ਫੋਟੋ ਵੇਖੀ। ਫੋਟੋ ਉਸਤਾਦ ਦਾਮਨ ਦੀ ਸੀ। ਉਸਤਾਦ ਦਾਮਨ ਉਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਏਲੀਅਨ ਜਾਪਿਆ। ਨੀਚਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਵੀ ਨੀਚ, ਮੇਰੀ ਵਸਤੀ ਦਾ ਹਰ ਵਸਨੇਕ ਵੀ ਨੀਚ, ਕਰਤੂਤ ਕਾਲੇ ਅਤੇ ਸੁਲੇਖ ਵੀ ਨੀਚ। ਮਨੋਸਮਰਤੀ ਅਤੇ ਮਹਾਂਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਲਿਖਿਆ। ਉਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਖਬਰਗੀਰ ਅੱਗੇ ਵਧਿਆ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ, ਆਪ ਕਿਆ ਲੇਂਗੇ? ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਝੱਟ ਕੁ ਬਾਹਮਣ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਬੋਲੀ ਵਿੱਚ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਟੀ ਹਾਊਸ ਵਿੱਚ ਹਾਸੇ ਅਤੇ ਕਹਿ ਕੇ ਖਿਲਰ ਗਏ। ਮੈਂ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੂਰ ਕਿਤੇ ਮੁੰਨੂ ਬਾਈ ਨੀਚ ਬੋਲੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ।
आखे अजे क्यामत नहीं आई। तो आले दुआले बैठे ब्राह्मण उदा हासा ला रहे ने, उदा ठट्ठा ला रहे ने, उदा तवा ला रहे ने। मैं सुनिया है कि उस तो पिछे उस थत्थे शूदर ने हौली हौली नीच बोली छड़ दित्ती सी। मैं खबरगीर का जवाब तो ना दिता, उंज भी मैं सुनिया होया है कि ब्राह्मण वाद च लिखा है कि पवित्र बोली सुन लवे या नीच उन्हू पढ़ लवे तो ब्राह्मण शरीयत आखदी है कि उहदे कन्नां विच तेल काढ़ के पाया जाएगा। मैं मूर्तां वेखदा वेखदा एक थां ते रुक गया। एक सैयदजादे की फोटो मैनू इंज घूरी पा के वेखे कि तू किधर। ये सैयदजादा 47 की वंड मगरों पाकिस्तान नू मजीद पाक परना आया सी ते फौजी मुदाखलत दा बी पा के साडी टूई लाल कर गया। बी कलासी जेल कट्टी, मुड़ ब्राह्मणा दे बादशाह कामरेड सैयद जवाहर लाल कोलों इंडिया दा राशन कार्ड बनवाया ते जा स्वर्गवासी होया। पाक टी हाउस दीआं कंधां ते लगियां फोटोआं चों अज एक भी जिउंदा नहीं। मैं उन्हां दीवारां ते जिस जोगी दी फोटो भालदा फिरदा सां उह ते जिउंदा जागदा है। मेरा दिल धड़कन लग पिया, दुआ निकली कि मैनू उहदी फोटो ना ही लब्भे ते चंगा है। जिउंदा ते दामन भी है ते जे जिउंदा है ते उस सैनिटोरीयम च उहदा की काम। वारस शाह भी जिउंदा है, इसलिए शायद उहदी फोटो उत्थे नज़र नहीं आउंदी। बाबे वारस आखिया सी माड़े दुख माड़ियां ते फुल दे। मैं जिस जोगी की गल करदा उस बारे मशहूर है कि इसका जोग किसी हारी सारी के पले नहीं पैंदा। माड़े वर्ग का यह जोगी माड़ियां का धी पुत्र है ते माड़ियां की गल करता है, चूड़े चमारां की गल करता है, पर इस ढंग नाल कि उन्हां दी हेठी नहीं लगन देंदा। इस जोगी दे इस शहर के ब्राह्मणां नाल कदे नहीं बनी। खोरे वो ये सोचते ने कि जोगी की अवा तवा बोली जाता है, जोगी शूदर नू शूदर बना के क्यों जोगी शूदर नू शूदर बना के क्यों नहीं लिखता। भला चूड़े चमार भी दलेर हो सकते ने, भला मातर मसली भी वेरू हो सकते ने, भला टूम मरासी भी सूझवान अखवा सकता है, भला कंजर कलाकार किवें हो सकता है। पर जोगी इन्हें इन्हों सारे सवालों का जवाब नहीं देता। जी हजूर नहीं करता। लिखते लिखद किधरे विचार की धारा टुट जाए तो सामने खलोते सवाली वाल इंज वेखदा है जिवें पुराना वाकफकार हो, पर बोलता नहीं तो धौण विंगी करके फिर लिखण लग पैंदा है। जोगी की चुप ने शहर के पूरे ब्राह्मण वाग नू खौफजदा करके रख दिता है। आप तो चुप है पर उसके अखर दिन ब दिन बद जुबान होंदे जा रहे ने। उस दियां सत्रां मेड़े मारन लग पईआं ने, उस दियां कहानियां ब्राह्मण वाग का पोल खोल दियां, उस दी शब्दाली दी मिठास सदियां दे बीमार नू तंदरुस्त करन लग पई है। जोगी अपने टिल्ले तो लै के होर खतरनाक हो गया है, डर है कि किधरे दहशतगर्द डिकलेयर ना कर दिता जाए। जोगी दी पिछोकड़ दस दिए कि अपने वडगे गौतम दीआं निशानियां बचाउंदा ये जोगी होया। बाबा बुद्ध भी तो जोगी सी। यू नो गाडलैस पीपल ऑफ धरती पंज दरियाई। टिल्ला जोगियां दी उतली तूर उतली चोटी ते खड़ा जोगी वार वार विच धरती ते कब्जागीर ब्राह्मण नू चैलेंज देंदा आ रहा है। समय गुजर गया पर उस बांग दी गूंज अजे भी पंजां पाणियां ते तैरदी है, पर हुण दरिया दी हद्दों बाहर नहीं आउंदी। जोगी जदीद दौर विच अपड़ गया है ते दरिया दे कंढे ते खलो उस बांग दे अखरां नू लिखती रूप देंदा है, इतिहास नू दास्तान बणांदा है, दास्ताना विचों तारीख पालदा है। जोगी दी वेखा वेखी होर भी बड़े इस काम विच रुझे नज़र आउंदे, पर ब्राह्मण दा जोगी नाल खास वैर उस दी चुप है। हेका मारदी जिउंदी ते शूक दी चुप, इस चुप ने धरती दे आसतीन विच लुके सप दा त्राह कट दिता है। जोगी नू धर्मी शलोक घड़न वाले ब्राह्मण वांग दिमाग खर्च नहीं करना पैंदा, वह पैंडा करदा है, अपणिआं विच जा बहिंदा है। जोगी दे कोल उस दी मां दा दान कीती शब्दाली ते ज्ञान है। मां साडी मां जिहड़ी शायर नहीं सी पर लखां टप्पियां माहियां टोलियां दी खालक भी है ते मालक भी। जिहड़ी गल इस शहर दे ब्राह्मणां नू जोगी दा वैरी बनाया उह इह कि जोगी अपनी अपने जोग अपने च क्यों वंडदा है। जोगी रोग सांझे करदा है, गल करे ते अपणिआं दी, अपने वर्ग दी, अपने वर्गियां दी, अते जोगी राणियां चौधरियां राजियां ते राठां दे गीत क्यों नहीं गाउंदा। जोगी गुंजल तारीख दियां पूणियां कत्ते आखदे ने जोगिया तेरी समझ नहीं आउंदी, समझ किवें आवे त्रिटी हुई हाकम बरादरी, ये किवें मन्ने कि असी चूड़े चौधरी होए।
जोगी की आखदा है, जोगी बातां पाउंदा, कहानियां सुणाउंदा, की आखदा है ते किवें आखदा है, इनवर्टेड कॉमा स्टार्ट। चुप कर नहीं ते बाबा जोगी, सप तो डरदे आ भंडी मुक जांदी ते रोण बंद, ये याणे बाल रोंदे क्यों, अजे कुछ भुख होवे कि टुक्कर थुड़ जाए, जड़ा ढिड भावें भरे पर जीव कदी ना कदी करारा चस्का तकाने मंगदी, रातां दे नेरे विच चंगड़ गली दियां सारियां मावां, भुख दुख दे ओले डरावे दा चक्कर चलाया होया, चुप कर नहीं ते बाबा जोगी, बाबा जोगी जड़ा अपना असली नाम बसंता दसे, भावें सरकारी खाते विचों बसंत अली, बड़ा हो गया पर अखां अजे भी जवान, जिन्हां विच नित सज्जर सवेरे सुरमा पाउणों ना कुंजे, क्यों जे नशेले नाना विच काली तारी वाहवा फप्पे। बाबा जोगी उन्हां जोगियां चों जिहड़े दिलां दे चोर, जिन्हों अपना पोतरा फकीरिया दुनियादार ठग जापे, जिहड़े शाह खर्च नूं चंगड़ चकले लाडी प्यारी राजा बना दिता। राजे दा प्यो बेली मंगता जिहड़ा जोगी ना बनिया, आखे ये जोखवा आर सखी सड़कां उत्ते नेक चौंकां चों अपने नशे लई उगराई करदिआं कई कई दिन चंगड़ गली ना परते, जिहड़ी 170 घरां दी कच्ची बस्ती दे विचकार, जिहदे मुढ़ले वसनेक चंगड़ा दे तीन टब्बर, जिन्हां नूं वेखदे वेखदे रुलदे फिरदे जोगी फकीर गगड़े ते कलंदर वी इत्थे आ वसे, जिन्हां सारिआं सहजे सहजे आरजी झुग्गियां दी थां कच्चे कुल्ले छत ले, ते ओह थके फराकल पंछी इत्थे ही टिक गए। शहरी इलैक्शन बाद मियाँ फैमिली इन्हां दे साईं, शहरी इलैक्शन बाद फैमिली इन्हां दी साईं बनी, जिहड़े कौमी शनाख्ती कार्ड बनवा के वोटर लिस्टां विच दर्ज होए। बाबा जोगी पुरानियां गल्लां दसे पर ते सही, पर हुण उहनूं कोई चस ना आवे, क्यों जे हाणी उहदी संगत चों एक एक करके किर गए। बीबो फकीरनी, हाकू कलंदर, छीना मदारी ते लब्बू चंगड़, बाबा जोगी अपने बारे मूहों मने कि ओह जोगी नहीं जिन्हां जोग लिया, ओह चोगी तो जोगी होए, थाओं थाई फिरदे पक्षी वास सपेरे, जिन्हां दीआं गोतां सपादे मांदरी अलख चरड़ रथे नाथो दीवे ब्रह्मे गंधारे ते गोपी। साह लै के नखेड़ा करे कि हर मांदरी सपादा, पर हर सपादा मांदरी ना होवे, जिहड़ा मणके नाल सप्प दा जहर चूस लवे ते सप्प दा डंगिया बच जांदा, सपादा ते मांदरी जहरीले सप्प पटारी विच ना रख दे, हत्थां विच खड़ाउंदे जां धौण दुआले पाई फिरदे, ये नागे भी अखवांदे, कदी नाग ते सूरज दे पुजारी भी रहे, नाग दे पंज नां सिगरे सरजू तेड़े पिरकू कड़े, चढ़दे लहिंदे सूरज दे विच देवी पंज रूप भाग मित्र सवर ते वैर, जदों नाग दे फन विच सूरज खिड़दा उदों उहदी पूजा होवे ते असी गोपी, इनवर्टिड कॉमा क्लोज्ड। पंज दरियावां दी धरती दे इतिहास फरोलीए ते इस दे वसनेक बाबे बुद्ध दे मनण वालिआं पूरी दुनिया नूं ज्ञान निर्वाण दित्ता, धरती जात पात तों पाक सी ते ब्रह्मनवाद दे कब्जे तों पहले जिहड़ी वसू विच दुनिया इलम लैण आउंदी सी उत्थे फिर हमलावर आउण लग पए, नसलां दीआं नसलां वढ दित्तीआं गईआं ते धरती दे मालक कब्जा गीरा दा मल मूत्र साफ करदे ला दित्ते गए, सटोपे मंदर बणे रहिंदे खुंदे मसीतां गिरजे ते गुरद्वारे, पर ज्ञान ध्यान ते निर्वाण दा एक काफला रूड़ियां टिब्बियां झुग्गियां दा सफ़र करदा रहा, लुक गया पर रुकिया ना, टुरदा टुरदा जोगी दी कलम दी नोक राहीं मेरे तोड़ अपड़िया, पंज दरियाई धरती दे इस मरकज़ लाहौर दी खाक फरुलण वाले इस जोगी दी मूरत किसी सैनीटोरीयम विच नहीं, धरती वासियां दे दिलां विच टंगी है ते टंगी रहेगी, अज दे इस जोगी दे जोग नूं सलाम ते प्रणाम, ਇਸ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਯੋਗ ਨੇ ਸਦੀਆਂ ਦੇ ਰੋਗ 'ਤੇ ਮਰਵ ਰੱਖੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਨਹੀਂ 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 ਲੇਕਿਨ ਕਿ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਲਈ ਤਾੜੀਆਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਜੋ ਜਿਸ ਯੋਗ ਦਾ ਔਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾੜਿਆਂ ਮਾਤੜਾਂ ਮਿਹਨਤੀਆਂ ਔਰ ਅਛੂਤਾਂ ਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਅਸੀਂ ਗੋਡਲੈਸ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਥਾ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਖੋਜ ਪਰਖ ਦਾ ਕੰਮ, ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਰਤਾਰਾ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਸਰ ਲਿਆ ਔਰ ਉਹ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਫਤਖਾਰ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਦੀ ਕਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਹੀ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਦੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨੀਝ ਰੀਝ ਔਰ ਧਿਆਨ ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੀ ਲਿਖਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲਦੀ ਪਈ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ।
ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੋ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਜੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਨੋਵਲ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਖਤਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਸੱਤ ਜਿਹਾ ਤੱਤ ਜਿਹਾ ਨਿਚੋੜ ਜਿਹਾ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹ ਰੱਖੋ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਾਤੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਵਾਰਡ ਮਿਲਣ ਦੀ ਉਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤ ਗੱਲ ਕਰਨ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਸ ਮਿੱਤਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਜਿਹਦੇ ਜਿਹਦੀ ਤਾਰਫ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਅਤੇ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਜਾਣੇ ਅਤੇ ਉਹ ਇਵੇਂ ਕਿ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆੜੀ ਲੰਗੋਟੀ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਗਾਰ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਕਿਧਰੇ ਲੱਭਣਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਲੱਭਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਰੇਡੀਓ ਜਿਹੜਾ ਮਸਤ ਐਫ ਐਮ 103 ਦੇ ਉਹਦੇ ਨਿਊਜ਼ ਐਂਡ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਦੇ ਵੀ ਹੈੱਡ ਨੇ ਅਤੇ ਪਬਲਿਸ਼ਰ ਵੀ ਨੇ, ਖੋਜਕਾਰ ਵੀ ਨੇ, ਤਵਾਰੀਖਦਾਨ ਵੀ ਨੇ, ਦਾਨਿਸ਼ਵਰ ਵੀ ਨੇ, ਸਾਫੀ ਵੀ ਨੇ, ਲਿਖਾਰੀ ਵੀ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਮਤਲਬ ਸਾਡੀ ਯਾਰੀ ਵੀ ਨੇ ਜਨਾਬ ਐਮ ਅਮਰ ਰਿਆਜ਼ ਟੂਟੂ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਖਾਲਦ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਖਾਲਦ ਮਹਿਮੂਦ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਅਵਾਰਡ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਇਕੱਲੇ ਨੈਣ ਸੁੱਖ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮਾਦਰੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਵਾਰਡ ਹੈਗਾ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮਾਦਰੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈਗਾ ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਤਾਲੁਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲੇਗੀ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਸਵਾਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗੀ ਐਸੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ 250 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇ ਰਹੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਮਾਦਰੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੇ ਸ਼ੂਦਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਫਿਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕੀਤਨੀ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲਾਂ ਤਾਰੀਖ ਅਤੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਤਾਰੀਖ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੀ। ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਮੀ ਜਦੋਂ ਜਿਹਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਓਰਲ ਹਿਸਟਰੀ ਉਹ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਰਿਟਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਤੋਂ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਤਾਂ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਾਰੀਖ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਪਿਆ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀਆਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ। ਈਵਨ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਟੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੰਮ ਵੀ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਫੇਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਅੱਜ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਤਿਲਸਮੇ ਹੋਸ਼ਰਬਾ ਕੁਛ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਉਹਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤਿੰਨ ਕਿਸਮ ਦੇ ਕਰੈਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਮੀਰ ਹਮਜ਼ਾ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਲੈਕਚਰ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹ ਅਮੀਰ ਹਮਜ਼ਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈਗਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤਿਲਸਮ ਜਿਹਨਾਂ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਫਰਾ ਸਿਆਬ, ਅਤੇ ਉਹ ਅਫਰਾ ਸਿਆਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਦੂਗਰ ਹੈਗੇ ਸਨ ਸਾਰੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਨੋਨ ਸਟੇਟ ਐਕਟਰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਤੀਸਰਾ ਕਰੈਕਟਰ ਸੀ, ਉਹ ਗੱਬਰ ਹੈਗੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਵੈਸੇ ਅਮੀਰ ਹਮਜ਼ਾ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਫਰਾ ਸਿਆਬ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈਗਾ, ਲਸ਼ਕਰ ਤਿਲਸਮ ਤੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਗੱਬਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਰਦੂ ਹਿੰਦੀ ਦਾ ਝੇੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਇਹ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਉਰਦੂ ਹਿੰਦੀ ਦਾ ਝੇੜਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਇਕੱਠੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹ ਦੋ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਉਹ ਤਮਾਮ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਉਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਰਦੂ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ।
तो यह अवार्ड जोड़ा है ये बारे यह भी है कि मेरा ख्याल है कोई 43 किताबा आईया इस बारी इस अवार्ड के और जिद ज़्यादातर किताबा गुरमुखी स्क्रिप्ट सन और चार किताबा शाहमुखी के सन उन्होंने चार के जोड़ा है यह नहीं कि उन्होंने नैनसुख ने वो तीन किताबा चौथी अवार्ड मिल गया बल्कि उन्हें 42 किताबों बीट किया और सारिया 39 गुरमुखी की किताबा शामिल है और किताबा आईया ने जिन्नी मैंने तो नहीं पता लेकिन जिनी जल्दी यह ट्रांसलेशन होनी चाहिए इस तो इलावा खास तौर पर इंग्लिश क्योंकि यह बहुत जरूरी गल् है यह वो गल् है जिड़िया साढ़े कोई भी नहीं करता सज्जे वाले भी नहीं करते खब्बे वाले भी नहीं करते लिबरल भी नहीं करते तो बुनियाद प्रस्त भी नहीं करते अंग्रेज़ के चमचे भी नहीं करते तो अंग्रेज़ के मुखालफ भी नहीं करते साढ़े इतने अंग्रेज़ के मुखालफ जोड़े कम्युनिस्ट पार्टी तो लैके तो जमीयत उलमा हिंद तक है सन वो सारे पंजाबी के हक एक भी नहीं है तो यह एक बहुत वड्डी गल हैगी है कि इस सारी चीज़ों जिनी जल्दी असी मुख्तलिफ जबाना दे विच भी लैके आईए और उन्हें फैलाईए क्योंकि घट्टो घट भी अगर मैं जो कुछ देखा है कोई 1809 तो बाद हूँ तक जिन्ना भी अरसा लंघे 250-300 साल लंघे इसका प्रोजेक्ट है जिदे खिलाफ पंजाबी की गल कर मतलब है तुसी उहदे खिलाफ गल कर रहे हो और वो गल जिहड़ी हैगी है वो बहुत मुश्किल हैगी है करनी इन्नी आसान नहीं हैगी इस वास्ते तुहानू नज़र आता है कि बहुत सारी जगह के उत्ते वो नज़र भी नहीं आती है लेकिन ये बावजूद अज असी जिंदा है असी गल कर रहे हैं और मेरा ख्याल है कि यह गल जी है ये जारी रहेगी। शुक्रिया। वधिया एक जिमें पंजाबी चलते ने तौर विचली गल ये सारे नैरेटिव की जो साढ़े सिर पर मड़िया रहा उसनों बड़ा सौखे जे तरीके सू दस गए ने ते इना वालों बधाई मैं दे दिना जिमें एक चलो थोड़ी जी खुशगप्पी आ गई है तो मैं एक निक्का जहा चुटकुला सुना दिना वैसे तो मैं उस बंदे का नाम नहीं लेना जिते मैनू लभ्या जिमें कहना बधाई मैं दे दिना बीबिया भी गड्डिया चला शहर च एक तंग जी गली च वो गड्डी खराब हो गई बीबी की हुण साढ़े असी बाहर कि मुल्क से वेखीए तो बड़ी तोहीन समझी जाती है जुर्म समझा जाता हॉर्न बजाना वो हुण गड्डी खराब हो गई है तो बीबी बोनट खोल के तो उन्हें चैक कर रही है तो उसके को ना उन्हें समझ नहीं आ रही तो पिछे गड्डी आके खड़ी हो गई तो उन्हें पां पां लाई है एक बंदा उस तो हूँ पां पां उन्हें हॉर्न ही दे जा रहा है उन्हें फिर सलफ मारिया फिर बोनट खोलिया नहीं समझ आई तो वह पिछों पां पां लगा उन्हें अखीर गड्डी बंद करके तो उस बंदे को आई पिछले को कहती भाई मैं समझ नहीं आ रही ए गड्डी की मसला हो गया जरा तुसी जरा देख दो ते हारन मैं वजाई जानी ते बधाई मैं दे देना सुनिया ते ओ चलो ये भी थोड़ी जी नोयत बदलती है ते हुण एक जी बड़ी बख्तां वाली बीबी राणी जिहड़ी अपने वालिद साहब की लेगेसी नूं लैके अगे टुरी हुई है ते यूके तो पाकिस्तान च ने गिमी टीवी चलांदे ने पंजाबी की सेवा लई बड़े हर पे करदे ने किताबां भी छापदे ने तुहाडी सारिआं दीआं ताड़ियां च शगुफ्ता गिमी लोधी जी। बीना जवाब जी जिहड़े साढ़े मेरे परसनली स्पिरिचुअल गुरु ने उन्हां दी इजाजत नाल ते जिन्ने सारे मित्र बैठे ने आबिद साकी साहब बैठे ने डी जी सुभरा सदर जी उन्हां दी भी इजाजत दे नाल और बड़े वड्डे वड्डे पंजाबी सेवक लिखारी माशाला सामने सारे ही बैठे ने उन्हां सब नू सलाम भी ते सत श्री अकाल भी ते इस अज दी महफिल जड़ी हैगी है जड़ी के वधाई इकट्ठ है अपने साढ़े
मानयोग सेवक पंजाबी अदब के हर्फ के अखर के जानू एक स्कॉलर जनाब खालिद महमूद साहब उन्होंने गिमी फाउंडेशन गिमी टीवी यूके और मेरे पर्सनली शुभवक्ता गिमी लोधी दे वल्लों बहुत बहुत वधाइयां और ये वधाइयां दे विच जैसा कि अफजल सार कह रहे सी कि असी अपनी फील दी जिस्ट दसीए ते मेरी पहली मुलाकात जड़ी सी अफज खालिद महमूद साहब नाल जुबैर साहब दे कार पिछले साल हुई सी। मेरा इन्हों का जड़ा जानन का सफ़र है वो साडा जुबैर साहब ने ही खाना किया सी पिछले साल ते बड़ा अच्छा सानू समीना आसमा ने बड़ा वधिया खाना खवाया सी। उत्थे मैं देखा कि बाकी दोस्तों नाल कुछ जान पहचान सी ते मैं पहली दफ़ा जो इन्हां नूं देखा ते एक बहुत डीसेंट जिहा शख्स और फस्ट इंप्रैशन जड़ा मैनू आया वो कि एक ऐसा शाइस्ता जुबान वाला एक जड़ा परसनैलिटी का ऑरा सी। इस तरह इन्होंने इंज दी ही चादर की बुक्कल मारी हुई सी जड़ा कि एक बड़ा खास स्टाइल है हर कोई इस तरह चादर की बुक्कल लैंदा नहीं। इन्हों का मैनू उस वक्त फील होया कि ये एक जेन्युइन स्टाइल है मतलब लोग नकलों नुकलों भी कर ही लेंदे ने ना बट इन्हों की जड़ी मैं फील हुई वो एक बिल्कुल जेन्युइन जहा स्टाइल सी। एक खामोशी ना आके बैठ गए खाना शाना खा लिया गुफ्तगू भी थोड़ी जी घट घट ही कर रहे सी बड़ी मुख्तसर भी लेकिन वो बहुत अच्छा जहा एक लग्या। उसके बाद दूसरी मुलाकात अफजल साहब के कार एक पार्टी से उत्थे हुई तो ये बाद मैं वापस चली गई। तीजी मुलाकात जी सी वो इन्हां दे नाल मेरी एक असल मुलाकात सी जिहड़ी कि सी गिमी टीवी यूके दे पंजाबी बैठक दे वास्ते इन्होंने मेरे मेरे प्रोग्राम दे विच एज ए आना सी गैसट और जो जाहिर इन्ना वड्डा नाम सी मैनू उस तो पहले तक इन्हां दियां लिखतां बारे या बाकी चीज़ां बारे इन्ना नहीं पता सी। फिर मैं रिसर्च की फिर मैं इन्हां दियां एक दो किताबां पढ़िया भी कुछ मैनू समझ आईया कुछ नहीं समझ आईया लेकिन जो इन्हां दे नाल गलबात हुई तो मैनू पता चलिया कि ये तो बंदा वह है जिहड़ा दस रहा है कि मैं इन्हां नू डिस्कवर मैं थानू कुछ जुमलियां च दसांगी कि जिहड़ी इन्हां दियां परसनैलिटी दियां ट्रेट्स जे कि जो इन्होंने गल की रोचि राम सानी दी तो मैं लग्या इन्होंने जो क्या तो मैं लग्या कि नैन सुख थे एक खुद एजुकेशनिस्ट है। जब इन्होंने गल की कि जी धरती दे नाल जिहड़े जुड़ते नहीं हैं धर्म तो वक्रे वक्रे हो सकते ने तुसी फिरके भी वक्रे वक्रे हो सकते ने लेकिन नफरतां ते जदों ख़त्म हो सकदियां जे असीं चाहिए तो मैं डिस्कवर किया कि नैन सुख एक प्योर ह्यूमनिस्ट है लुकाई की गल करदा। फिर जदों इन्हां दे नाल गल करदियां करदियां होर असीं रिसर्च की तो इन्हां ने आख्या कि हिस्ट्री इज़ द मैमरी ऑफ द नेशन पर नैन सुख तो कुछ होर तरह की पीपल्स हिस्ट्री की गल करते हैं वो तो बादशाह लोग आते ने आरिया आए फलां आए टमकान आए वो नहीं गल करते वो तो दसते ने कि जिमें इन्हों आएपुरे का वह कहते हैं जी हाँ एक पादरी भी सी जिन्हें पंजाबी दे वास्ते जबूर का काम किया एक कैरैक्टर आई डी शहबाज़ भी सी एक उन्होंने गलबात की उबैदुल्ला सिंधी दी उसके बाद उन्होंने दादा अमीर हैदर दी फिर आगा खान शहोत्र दी आलिया बेगम दी और साड़ी बहुत प्यारी प्यारी नसरीन अंजुम भट्टी दी ते ए ओ लोग सी जिन्हां ने औकड़ा चलिया ते फिर मैनू लग्या कि नैन सुख जी जेड़े ने ओ ते एक आम लोकां दे विचों पैदा होने वाला और आम लुकाई दे नाल जुड़न वाला इंसान ते इंज ही फिर जो इन्हां दा बाकी चीज़ां भी पढ़ते गए पर अगर देखा जाए मेरी नज़र च नैन सुख साहब नसरी अदब दा एक चढ़दा होया सूरज आ वो सूरज जिहड़ा कोई अद्धा क चमक चुकिया उन्हें अपनी वो रोशनी इन्नी फैलाई है
कि दाहां अवार्ड वाले रह नहीं सके। गुरमुखी दियां किन्नियां चीज़ां आईयां पर उहदे विच उन्होंने वो सूरज पूरी दुनिया तो लैके अपने पंजाब और अपने लहिंदे पंजाब वाल अपने पाकिस्तान प्यारे मुल्क च वो जदों दाहां अवार्ड आया उहदे च मेरे वर्गी जिहड़ी इंग्लैंड च भी बैठी उहदा सिर फखर नाल उच्चा हो गया। पर इस तों वड्डी जिहड़ी गल है वह ऐ वै कि इन्होंने जिहड़ी खूबसूरती दे नाल और जिहड़ी ओरिजिनैलिटी और की कहना चाहिए प्योरिटी और एक सच्चे इंसान के तौर पर अपनी शरीक हयात का जिक्र किया। मैं डॉन अखबार च पढ़िया सी और आई विल रेफर वो बैठिया ने सामने उल्फत जी और मैं उस तो अलावा साड़ी क्योंकि जो इस चक्कर असी आए हैं तो एक दोस्त ने मिल के इन्हों की वधाई वास्ते भी एक पार्टी रखी सी खाना रख्या होया सी उत्थे भी जिहड़ी इन्हां ने गुफ्तगू की जिदे ते मैनू एक बारी होर एक नवा खालिद महमूद नज़र आया बिकॉज मैं एज देखते ने ना कि भाई किहड़े बंदे दी किहड़ी कहानी आ की गल कर रहा तो हुण जा के फटाफट तुहानूं पता बंदा नूं बड़ा केयरफुल होना पैंदा कि भाई ये कहानी कोई लिख लैणगे सारा कुछ। बट उत्थे भी इन्हां ने जदों गल कीती कि बीवियां कदी कदी मतलब बीवियां मैनू इंज लगता कि मावं बन जांदियां इन्नी केयर कर दियां और इन्हां दा जुमला मैं कोट करांगी जिहड़ा इन्हां ने किते आख्या सी कि उल्फत ने मेरी जिंदगी नूं निखार दिता ते उल्फत मेरी दुख ते सुख दी साथी है। ए जी इन्ना वड्डा क्रैडिट है एक बीवी लई एक औरत लई ते उहदे इन्हां दे जदों ख्यालात सुने ते उहदे नाल मतलब मैनू होर ज़्यादा मैं फील होया कि वी आर ब्लैसड या असी बड़े खुशकिस्मत हाँ कि इहो जे लोग ते इहो जे स्कॉलर और इहो जे लिखण वाले साढ़े आले दुआले ने। ते आखिर च मैं सिर्फ एक गल करांगी कि सानू शुकराना अदा करना चाहिए जनाब मलक उमर हयात साहब का, सानू शुकराना अदा करना चाहिए रसूल बीबी जी का जिन्हां दियां मुहब्बतां और जिन्हां दियां लोरियां और जिन्हां दियां सैफुल मलूक दियां गल्लां सुन सुन के उस वेले दा बच्चा नैन सुख जड़ा है उन्हें सफ़र तय किया ते आज उस सूरज ते उस चश्मे कोलों साढ़े वगे सराब होंदे पे ने। बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत एक बारी वधाइयां ते इंज ही तुसीं काम करो ते असीं आके फखर नाल गलबात कर लईए। बड़ी मेहरबानी। इन्हां दे बड़े हाड़ी ते सब तो ज़्यादा जिहड़ा उन्हां दे नाल वक्त गुजरता है गुआंढी भी ने ते कहानीकार भी ने शायर भी ने लेखक भी ने पब्लिशर भी ने ते इन्हां दे बड़े गूढ़े मित्र ने। इन्हां दे बारे ने सब तो वध जाणन वाले जो कह जा सकते ने जनाब जुबैर अहमद प्रोफेसर जुबैर अहमद साहब, इन्हां नूं कहांगे कि आण और अपनी गल अपनी अपने हिस्से की वधाई देण। मैं सब तो पहले तो सोहरा जी का शुक्रिया करांगा बिलाक ने यह जी इकट्ठ किया महफल सारी सजाई, मैं भी उदे विच सी पिछे दोस्तों च। बीना जी का मैं बहुत शुक्र गुजार हाँ, खास तौर पर मैं तो नैन सुख जी असी उन्होंने बिनती की वो इतने आए असी उन्होंने बहुत बहुत जड़ा है ओबलाइज गल्लां जड़ियां ने क्योंकि जिथे करीबी तलक होए गल्लां बहुत ज़्यादा होंदियां ने ते बंदा कर भी नहीं सकता और करनियां भी औखियां होंदियां ने। लेकिन है कि इन्होंने अफसर साहब ने गल कीती सी मित्रां दी मजमानी तो ते मैं जड़ा सब तो पहले जड़ा है क्रैडिट दवांगा और जिक्र करना चाहवांगा अमर रियाज टूटू का जिन्हें कोई 6-7 किताबां जड़ियां ने नैन सुख दियां अपने पल्लियों छापियां। उहदे बाद खाकसार जड़ा है फकीर और मैं नैन आमर दियां जड़ियां लीयां ने उहनां दे उत्ते तोर रहा वां। मैं ऐसी 2 किताबां छापियां ने और मैनूं माण है कि मसीह नैन सुख नूं छापिया। नैन सुख दा जड़ा थोड़ा जिहा जिक्र तो होया लेकिन मैं ज़रा क्रोनोलॉजी दे विचो जिक्र करना चाहवागा कि ठीकरियां इन्हां दी किताब पहली जिहड़ी है 2002 छपी सी, फिर उत्तल पुत्थल 2011 लाहौर शहर दे वेर माधो लाल 2014
शहीद 2016, आईपुरे दी वाह 2017, धरती पंज दरियाई 2019, जोगी सप्तरा 2020, और सब तो पहले इन्हां दी शायरी दी किताब छपी सी किक्कर ते अंगूर। मेरा भी पहला लव जिहड़ा शायरी सी, फिर मैं भी फिक्शन चला गया। तो तकरीबन 18 साल बनते हैं जिदे विच 6-7 किताबां इन्हां ने, 6 किताबां फिक्शन दियां ने, एक परचोल दी है, एक शायरी दी है। एक जमाना सी कि पंजाबी नूं सब तो वड्डा महना सी कि यार तुहाडे कोल तो कोई कहानीकार ही नहीं हैगा, तुहाडे कोल तो कोई नावल लिखण वाला नहीं हैगा। पिछे इन्होंने अमर रियाज ने प्रोग्राम किया जोगी सप्तराह ते, आसम भट्ट आया सी जिहड़ा अकैडमी ऑफ लैटर का डायरैक्टर है, उन्हें जोगी सप्तराह पढ़ी तो उन्हें कहा पंजाबी कहानी उर्दू तो अगे चली गई है, लेकिन असी किसी तो अगे नहीं जाना, ना असी पिछे रहना, लेकिन असी हुण बराबर हैगे हाँ, असी हैगे हाँ। सिर्फ इन्ना दसना चाहना। मैं एक बारी नैन सुख को पुछया यार तेरे को किन्ने नोट्स हैगे ने जिहड़ियां तू किताबां लिखना हैगा, तो नैन सुख ने कहा बोरियां भरिया हुई हैं। मैं ए जिहड़ा नावल है दा माधू लाल लाहौर शहर दी वेल, इन्हें 4 साल दे विच लिखिया, तो मैं पुछया मेहनत किन्नी कीती है, कहिंदा 20 साल। तो याददाश्त बहुत शानदार है, जो इन्हें पढ़िया इन्हू याद रेफरेंस दे नाल। लाहौर शहर दे किसी अमीर बंदे दी कदे को पुछ लो गल, पछोकड़ कब्जा ग्रुप नैन साहब पूरा उहदा पूरा डाटा देगा तुहानू एक मिनट दे विच। एनसाइक्लोपीडिया लाहौर च जमया नहीं है, लेकिन लाहौर तो सब तो खूबसूरत नावल इन्हें लिखे। और जिहड़ा शहर किवें बने, हुण खास तौर पर किताब जिहड़ी है शहीद विच इस्लामाबाद की कहानी लिखी, और यह लिखता है कि जिहड़ा शहर सन, सरगोधे की कहानी पूछ लो, ऐसी शानदार सुनाएगा कि तुहाडा दिल करेगा अगर सुनांदा रहे तो असीं सुनते रहिए। यह सारे शहर जिहड़े ने इन्हों के असल मालिक कौन सन? इस्लामाबाद है, सरगोधा है, और पिछे जिहड़ी सारी हिस्ट्री हैगी खास तौर पर धरती पंज दरियाई उहदे च इन्हें गल जिहड़ी हड़प्पा तो शुरू की। जिहड़े हड़प्पा के लोग सन इस सब कॉन्टीनेंट के असल मालक सन, उहदे बाद सारे कब्जा ग्रुप ही आए। बड़ा एक मशहूर सियासतदान ने की गल की सी कि असी पाकिस्तान से बना लिया, सानू कब्जा नहीं मिलिया। तो नैन सुख ने अपने नावल च यह दसिया कि वह कब्जा ग्रुप कहड़े है ने, किसे हिंदू किसे सिख दी जिन्या भी अलाटमेंट है माल रोड से दुआए वक्त वाले इधर ए सब दी एक एक उत्थे डाटा जिहड़ा उहदे विच मौजूद है। यह नैन सुख की जिहड़ी बेसिक जिहड़ी गल है उहदा असला की है, उहदी बेसिक जिहड़ी गल है जिहड़ी बार बार करदा और करदा रहेगा, वो है कि जिहड़े असल मालक सन वो लोग शूदर सन, वो टपरीवास सन, वो सांसी सन, वो मलोत्रे सन, वो होर लोग सन, और यह कहानी जिहड़ी है इहने बार बार लिखी है। जेम जायस ने कहा सी कि मैं लोगों की मुहब्बत विच अपनियां किताबां लिखियां ने, नैन सुख ने भी लोगों की मुहब्बत विच अपनियां किताबां लिखियां ने सारियां, लेकिन वो लोग जड़े नीच ने, जड़े नमाणे ने, जड़े हीड़े ने, जड़े माड़े ने, जड़े असल मालक सन तो हुण बेमालक ने। एस बेसिक जड़ी है हैगी है। इनाम की थोड़ी जी असी गल करने, कई बंदे ने उन्हें इनाम की तकलीफ भी बड़ी हैगी है, लेकिन अगर जिस तरह उन्होंने अमर रियाज साहब ने दसिया कि 40 किताबां सन ये वो, बबलो नरोदा ने भी इनाम लिया सी, बड़ा वड्डा मार्क्स सी, बड़ा वड्डा कामरेड सी। गैब्रियल गार्शिया मार्किस ने भी नोबेल प्राइज लिया सी। इनाम लेना कोई महना नहीं है। मैं समझना कि इनाम नेड़े ने वो बहरहाल जेड़े ने वो राइटर नहीं पैदा करते, लिखारियों लिए इनाम बने ने। यह हुण 100 साल होए ने नोबेल प्राइज़ आया, होमर भी नंगे ने, दोस्तोफिस्की ही नंगे है, टालस्टॉय भी नंगे है, राइटर तो पहले भी सन, इनाम लेने तो हुण शुरू होए ने,
मिलने शुरू होए ने, लेकिन इनाम नाल जिहड़ी लिखत हैगी है वो आम होंदी है, लोकी पढ़ते हैं पता लगता है, और एक बंदे दी एक एक्नोलॉजमेंट हैगी है वो जिहड़ा लिखण लिखता है। लिहाजा मैं समझना कि यह और यह मेरे जितों तक मेरी मालूमात है डाहा जिहड़ा अवार्ड है सब कॉन्टीनेंट का मेरा ख्याल सब तो वड्डा अवार्ड है, किसी मैं नहीं सुनिया तमिल विच बंगाली विच पंजाबी विच तो बिल्कुल नहीं है, उर्दू वाले को भी नहीं है, कई उर्दू के राइटर हूँ पंजाबी हिला रहे हैं, असं भी इनाम ले लिए, मेरा वेलकम आन इन। जिहड़ा लिखारी का जिहड़ा आदर है पंजाबी लिखारी का जिहड़ा आदर है वो पंजाबी बोली का आदर है, जे साडे राइटर नूं वधाइयां दित्तियां जाणगियां सैलीब्रेट किया जाएगा तो असी अपनी बोली नूं सैलीब्रेट कर रहे हैं उन्हूं वधाई दे रहे हैं। नैन सुख दे बारे एक होर गल हैगी है कि नैन सुख जिहड़ा जिहड़े रीतल पंजाबी लिहारे सी उस तरह नहीं आया, मैं इन्हां दी पहली किताब ठीकरियां दे उत्ते लेख पढ़िया जी 2002 मैं बिल्कुल नहीं जानना सा आमर याद मैं जानना सा, आमर ने कहा यार किताब आई है कहानियां दी ते तू, मैं भी उदो मेरी 2001 आई सी तो मैं आर्टिकल पढ़िया, दो तीन बुजुर्ग मेरे तो नाराज़ हो गए, कहन लगे तू उन्हूं जिहड़ा नैन सुख हैगा इहनूं बड़ा वड्या रहे हैगा तो पुराने लिखारियां नूं भुल गए असीं नहीं हैगे। नजम साहब ने शाह जी ने बकायदा मेरे को बुला के पूछा मेरे को कि यार एक किताब आई है नैन सुख की तेरा वो बारे की ख्याल है ठीकरियां बारे, मैं कहा बहुत जबरदस्त किताब है मैं तो वो हक च मजमून पढ़े ये है वो जबान है सारा कुछ किया, क्योंकि यह बिल्कुल रीतर तरीके नाल नहीं आया सी, इसलिए कई छाबे भी उलट गए पुराने पंडितों के वो मक्खियां मुखियां उड़ा रहे हैं हम बैठे ने, लेकिन असं की कर सकते हैं जड़ा है वह तो साढ़े को कोई नहीं, जड़ा लिखत है लिखत नहीं बोलना है तो वो अजे उम्र भी कोई नहीं हुई तो 6-7 किताबा लिखिया ने इन्हें तो 10-15 होर लिख जाएगा मैं लगता है तो क्योंकि मेरा जिगरी यार है बेली है जो इनाम मिले मैं दसना चाहना इतने डेली इन्हों को 5 या 10 फोन जा आते हैं ईस्ट पंजाब तो कोई पता नहीं किन्ने 50 करीब रेडियो टीवी का इंटरव्यू दे चुके हैं, मैं लगता है कि जे बार्डर खुल गया तो जे वागे बार्डर उधर गया तो 500 बंदा इन रिसीव करने लिए खलोता होगा, असी इनू इतने इन्ना आवाज नहीं दिता लेंदे पंजाब असी शायद देवे या नहीं देवे। अली अरशद मीर की एक शेर है कि थोड़ा एक नज़म है, सद पहाड़ों आई नहीं कुड़िए सद पहाड़ों आई साढ़े जुस्से विचों फुटसी सूरज की रोशनाई, सद पहाड़ों आई नहीं कुड़िए सद पहाड़ों आई, वो सद जड़ा है वह जोगी दी है, वह जोगी जड़ा है वह नैन सुख है, मैं इस तो वड्डा वा हो सकता है एक दिन मैं ना होवां लेकिन मैं पता है नैन सुख लिख रहा होएगा और लोग इन पढ़ रहे होंगे। शुक्रिया। मैं हम मित्र प्यारे जेडे कि पंजाबी जिन्हों का भी बड़ा इदारिया वर्गा काम है पंजाबी बोली वास्ते और उन्होंने कहानी भी लिखी है उन्होंने खोज परख भी किया है उस्ताद ने साडे माणमती मित्र प्यारे गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जी पंजाबी शोबे दे चेयरमैन ने जनाब डॉक्टर सईद पुट्टा साहब जोड़े बड़े अच्छे फोकलोरिस्ट ने साड़ी इंडिजनस जिहड़ी हिस्टरी है उसनों भी इन्होंने सांभिया जनाब डॉक्टर सईद पुट्टा साहब। अज दे लाड़े उचेचा मेल ते बाकी दे जान जी पंजाबी अदब दा स्टूडेंट होण दे नाते ये मेना सानू हमेशा मिलता है कि पंजाबी में नसर नहीं है ये गल किसी हद तक ठीक भी है कि पंजाबी दे नसर जिहड़ी है ना लिखे जाण दे कई कारण सन और खास तौर पर फिक्शन वो भी ना होने दे बराबर से पहली चीज़ तो सी कि
ईस्ट पंजाब दे विच नावल अफसाना बहुत लिखा गया, बहुत स्टैंडर्ड का भी लिखा गया, पर असी इन्हें जोगे ही नहीं सा कि उस काम को इस पासे छाप सकते, कोई थोड़ा बहुत छपया भी है। साढ़े कोल शहरी शहरी से असी शहरी दिखाने, लेकिन कुछ अरसे तो एक रीत चल पई है अफसाना है और नावल दी भी। अफसाना तो नावल थोड़ा जिहा टैक्निकल जिहा काम होंदा है, इस दे वास्ते वेल भी चाहिए है, थोड़ा जिहा रैशनल एटीट्यूड भी चाहिए है, और पंजाबी का सवाल जिन्हें लोगों ने उठाया है उन्होंने इतनी सहूलत नहीं सन। नज़म तो कोई मजदूर चलता फिरता भी लिख सकता है, मजदूर ना भी होवे कोई वेला लिख सकता है, लेकिन नावल टाइम मंगता है। जिवें किसी दोस्त ने दस्या है कि नैन सुख ने 20 साल काम किया तो जाके नावल लिखा है, तो सो पंजाबियों वास्ते छोटे छोटे मसले मसायल है सन। और शुक्र की गल है कि पंजाबी दे विच अच्छी नसर अच्छी फिक्शन लिखी जान लग पई है। नैन सुख साहब मेरे बड़े करीबी दोस्त ही ने, पंजाबी विच जो नसर का घाटा दूसरे सानू विखांदे ने उस तरह घाटा है भी नहीं वैसे। तो दुग्गल साहब गुरदयाल सिंह वर्गे जिन भी पंजाबी मौजूद ने कि जिन्होंने बहुत अच्छा लिखा है, इन्हां नावां दे नाल थां बनाना कोई सौखी गल नहीं सी। नैन सुख अपना रंग अपना असलूब गल करन दा अंदाज और अपने मजू ये चारों शैवां आप लैके आया है, बड़े ही लंबे अरसे तक पूरी दुनिया की फिक्शन दे विच ये सवाल रहा है जिहड़ी प्रेजिडेंट की हिस्टरी है कि वो फिक्शन होंगी नहीं होंगी, उन बनाया जा सकता या नहीं बनाया जा सकता। जैद हसन सॉरी नजद हसन कह रहा वहाँ नैन सुख साहब ने इस पास अपनी तारीख दे पास्ट नू और प्रेजेंट नू बहुत ही आला तरीके नाल नावल का मजू बनाया है, और साडे वास्ते बड़ी खुशी की गल है कि अगे हुण तक जितने ही अवार्ड मिले ने डां दे वो सब दे सब सिखा नहीं पहला इनाम मिले है। अगे परशियन सकेट का इनाम जोड़ा सी वह सिर्फ हौसला अफजाई का दिता जाता सी साडे पासे, लेकिन साडे राइटर चू पहले नैन सुख साहब ने कि जिन्होंने ये अपना पहला इनाम लिया है, और मेरी तरफों बहुत बहुत दोबारा करो मेहरबानी ना। तारीफ ही हो गई है पर शेर मैंने एक याद आ रहा है उर्दू आई जी गज़ल तुहानू पता ना पंजाबी दे विच शुरू शुरू च लिखी सी, उहदे उत्ते सवाल भी पैदा होंदे सन कि भी पंजाबी दा ते मिजाज ही नहीं गज़ल वाला, तो इस करके पंजाबी च गज़ल दा कोई काफ़ी पहले पहल सियाणिया पारखां ने भी बल्कि एक अलग स्कूल ही सी जिहड़ा उहदी मुखालफत च सी, हौली हौली पंजाबी सुभा दी भी गज़ल आई। पर वो पुट्ठा साहब की गल कि पहले अवार्ड जिहड़ा ना इंडियन पंजाब से उधर गुरमुखी से पंजाबी उधर दी पंजाब पंजाब के लोगों ही अवार्ड मिलता सी पहला, तो पंजाबी वाला साढ़े लेंदे पंजाब से वो आखिरी अवार्ड हुंदा सी नाल मिली। तो वो एक शेर ने वैसे तो मिजाज मौसम का खबर है कि इन्हें शदीद किया, लेकिन कि इन्होंने अपनी लिखत दे बलते लिखत दी डेप्थ ते और लिखत दी एक खास कला ते इन्होंने उन्होंने मजबूर किया कि नैन सुख होरां ने कि वो एडा वड्डा अवार्ड जिहदी वैसे तो मैनूं नहीं पता उहदी पाकिस्तानी किवें किन्नी किन्नी की वैल्यू दे अवार्ड है, लेकिन इन्ना है कि जिस जिहड़ा अवार्ड इन्हां नूं मिलिया उहदी वैल्यू जिहड़ी पाकिस्तानी रुपये च होवे तो 35 लाख तो ज़्यादा बनती है, तो 35 लाख रुपया है ना हाय कहते ने लुटवाना है तो वो फिर जे गल तो फिर मैं दस देना ये तो अजे आना है
सो दो जी रह गए ने जी साढ़े जिन्होंने गल करनी है, उस तो बाद दो जी स्टेज पर ने। तो हूँ मैं पारक भी ने, कहानीकार भी ने, शायर भी ने बड़े उगे, जनाब प्रोफेसर गुलाम हुसैन साजिद जी हूँ बधाई देंगे, जो पंजाबी फिक्शन दे भी उर्दू दे भी चंगे पारक भी ने। जनाब सदर नैन सुख जी, मैं जो इस तकरीब में आ रहा सा तो मैं डर रहा सा कि मेरा नाँ तो गल करन वाले शामिल नहीं है, पर मैं गल करनी पैनी है। और वजह यह है कि मेरे बारे ये समझा जाता है कि मैं लिखण वाले नालों शायद कारी ज़्यादा अच्छा है। ये गल किसी हद तक ठीक भी है, क्योंकि मैं कोशिश करना कि मैं पंजाबी दी हर किताब पढ़ा, और उस सिलसिले जाहिर है कि मैं तुहानू भी पढ़िया, और तुहानू पढ़दिया मैं हमेशा मुश्किल का शिकार रहा। उसकी वजह यह है कि मैनू समझ नहीं आती सी कि एक बंदा जिहड़ा है वो हर सतर जे कहानी बयान कर रहा है, और वो कहानी जिहड़ी है वो मुकण च भी नहीं आ रही, तो किसी बंदे को इन्ना ज़्यादा इलम किस तरह हो सकता है। हुण जुबैर ने आके पोल खोलिया कि तुसी जो लिखते हो उहदे पिछे 20-20 साल की जिहड़ी वह तपस्या होंदी है, काश साढ़े साढ़ बाकी लिखण वाले भी तपस्या करन ताकि जिहड़ा पंजाबी दा कहानी दा दरवाज़ा हुण खुलिया है और जिस ताकत नाल तुसी खोलिया है उस तरह खुलिया रहे। मैं तुहानू मुबारकबाद दिंदा इस किताब ते और इस अवार्ड ते, और मैनू पता है कि तुसी ये अवार्ड होर भी कई बार जितोगे, क्योंकि इस वक्त पंजाबी कहानी लिखण वालियां च तुहाने जी तुहाडे जिन्नी ताकत मैनू किसी होर लिखण वाले च नज़र नहीं आती। जुबैर ने पंजाबी कहानी दे वाले नाल कहा सी कि हुण पंजाबी विच कहानी लिखण लिखी जा रही है, इहदे च कोई शुबा नहीं। जदों ये गल कर रहा सी मैं गौर कर रहा सा इस वेले उर्दू च हुण कौड़ा बंदा जिहनूं असीं पंजाबी कहानी दे बराबर लिख रख सकते हैं। अजीब गल है कि मैनूं दो तीन नाँ याद तो आए नवें लिखण वालियां दे, मैं पुराने लिखण वालियां दी गल नहीं कर रहा, मैनूं दो तीन नाँ याद तो आए, लेकिन उन्हें शायद कोई भी नहीं है जिन्हों असी नैन सुख या जुबैर के मुकाबले च रख सकी। ये बड़ी गल है, और जाहिर है कि जिहड़े इस तरह के इनामात ने ये उर्दू वालियां नूं भी पंजाबी वल लै के आणगे, और इस तरह पंजाबी का पेड़ जिहड़ा है मोकला हुंदा जाएगा, और इंशाल्लाह पंजाबी विच इन्ने नाँ हो जाणगे इस पासे भी कि असी चढ़दे पंजाब की कहानी के बराबर आके खलो जावांगे। एक बार फिर बहुत मुबारक, और बहुत सारिया गल्लां मैं इस वास्ते नहीं कीतियां कि 11 तारीख नूं साडे नाल जिहड़ा गलबात करनी है वह मैं उहदे च करनी आ। बहुत शुक्रिया जी। साडे हुण वटके जिहड़े आर्किटेक्चर के हवाले नाल भी आर्ट के हवाले नाल अजे मुक तां नहीं चला, वो बाद ऐलान कर लेंगे, ठहर ल। अच्छा सो आर्किटेक्चर होवे, आर्ट होवे, पंजाबी कल्चर होवे, लाहौर दी दे नाल लाहौर दी सारे पूरे वातावरण दे नाल जिन्हां दी जुड़त है, सो एक अदारे वर्गा इन्हां दा काम है जी। कल्चर दे हवाले नाल भी और आर्ट के हवाले नाल भी बड़े पारक ने, सूझवान ने, वटके ने साढ़े जनाब परवेज वंडल जी, प्रोफेसर परवेज वंडल जी उन्होंने कमर कि वो आन और अपना विचार साढ़े नाल रखन। थाप के फाउंडर ने जो आर्ट वास्ते और आर्किटेक्चर वास्ते बढ़ोतरी वास्ते काम किया, जिन्होंने डिबेट रखे, लैक्चर्स रखे, और बड़ा काम है इन्हों का। तो एक लफ्ज़ की प्रोनाउंसिएशन का भी थोड़ा जहा कि वंदल है या वंडल है, ए वंदल जी जनाब प्रोफेसर परवेज वंदल जी, ताड़ियां ताड़ियां।
बहुत बहुत शुक्रिया पिलाक दा। सारे साहब मीरा जवाद की इजाजत नाल डी जी साहिबा दे नाल बाकी सब दोस्त जड़े बैठे ने तुहाडी आशीर्वाद। मैं जड़ी कोई गल मेरे जेहन च आ रही है वो इस तो बनती है कि मैं मुख्तलिफ बाकी लोगों ने लंबी लंबी दास्तान दसियाँ कि नैन सुख नूं कदों जानते हैं तो मैं इन्होंने कोई ज़्यादा नहीं जानता इन द सेंस क्योंकि पिछले चार साल तो ही साड़ा वाह पिया है और वो चार साल भी जो मैं देखा है वो एक मुख्तलिफ पहलू तो देखा है तो मैं समझना कि वह पहलू थोड़ा जहा बयान करता जाए ज़्यादा देर बधाइयों के भी वह भी शामिल है क्योंकि वह एक पहलू है कि जड़ा कहानीकार है वो तो पिछे जड़ा बंदा है वो भी की है कहानी तो एक एक्सप्रेशन है पर जिसे वो आंदा है जो दिमाग है जो जेन है वो की है वो सानू जरा क्वेश्चन है जरा गया कि दिमाग की है वो इस तरह से गल साढ़े जेन तो आई सी थोड़ी जी जो गल लंबी हो माफ करना क्योंकि जिस वे असी एक इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड कल्चर शुरू कर लगे सी तो साढ़ा पहला ख्याल या जिस मैं कहना साढ़ा मैं और साजदा मिलकर असी किया तो उदो पहला ख्याल सी कि ये असी वो रवायती मतलब मक्खी तो मक्खी या मक्खी तो वलैती मक्खी नहीं मार रही तो उन्हें अगर टने तो सोचिए कि की है तो आ जाके सानू ये लगा कि भाई पहली सवाल एक बड़ी देर का चला आ रहा सदियों तो चला आ रहा और अगर तक उसका कोई जवाब नहीं सुन लिया वो है कि ये ख्याल आंदा किसों है आइडियाज़ वेयर डू आइडियाज़ कम फ्रॉम ये बैठे बैठे बंदे तो आइडिया किसों आ जाता है यदि वजह की है क्योंकि जिस वेले तुसी एक आर्ट की तालीम कर लगते हो क्योंकि पहले इशू है जी क्रिएटिविटी है या जी तखलीक है जोड़ा ख्याल आना है वो मादी बुनियाद कोई है या नहीं है क्योंकि कुछ लोग या गालिब अंगर कहने आते हैं गैब से मतलब गैब तो अलावा भी क्या मादी को बुनियाद है ख्याल दी तो वजह की है क्योंकि जैसे सिखा लगते हो किसी को क्या तू क्रिएटिव बंदा हो या कि उन किस तरह करोगे उस जिस वे असी गलबात की या गल सोची तो समझ नहीं आ रही सी किसों आएगा तो सानू ये गल समझ आई मैं बड़े उदा जरा सानू सिरा लभ्या वो जाके जी आर्टिफिशियल इंटेलीजेंस के उत्ते रिसर्च हो रही सी उतों लभ्या क्योंकि वो एक मशीन सोचना सिखाना चाह रहे सन वो मशीन थिंकिंग बनाना चाह रहे हैं और उन्होंने इस वास्ते उत्थे बड़ी रिसर्च हुई कि थिंकिंग प्रोसेस है कि है और सानू उहदे तो जिस वेले असीं देखिया तो दो गल्लां उत्थे दे साइकोलॉजिस्ट ने या उत्थे दे जिहड़े आ उह रिसर्च ज़्यादातर MIT और हार्वर्ड दे विच होई है बाद फैल गई कॉग्निशन उहदे विच समझ आती है कि जनाब लैंग्वेज जिहड़ी है जिहड़ी जुबान है ख्याल हर ख्याल जिहड़ा किसी जुबान दे राही आंदा अपने तौर पर नहीं जुबान जरा ख्याल वास्ते एक सड़क है ख्याल उस उत्ते आ ही आ सकता है कि जो जुबान या जी राह है वह हमवार होगी तो ख्याल चलेगा जो ख्याल उन्हें आना भी है तो टुटी फुटी सड़क ना हो तो फिर गल नहीं बनती तो असी फिर जिस वे गलबात की तो सानू लगे है कि जी जुबान है वह सिखाना किसी इंस्टीट्यूट किड्डा लाजमी है खास तौर पर जो कोई आर्ट इंस्टीट्यूट बनाया वो गलबात साडा तअल्लुक नैन सुख रणपत होया और मैं समझना कि साढ़े आर्ट इंस्टीट्यूट की बड़ी खुशकिस्मती थी कि इन्होंने होया ये बड़ी बधाई है इन्हों का तरीका इन्होंने गलबात सुलझी लॉजिकल सब तो मैं कह सकना ऐलान नाल ये साढ़े उत्थे बहुत ही मकबूल बहुत ही पसंदीदा बहुत ही रिस्पेक्टेड टीचर बड़ी जल्दी बन गए क्योंकि ये कोई ना कोई रो पाते ना कोई गलबात करते बैठते सन और लोगों इनकरेज करते सन पंजाबी विच अपनी जुबान दे विच वो खाम खा ही गल्लां बातें निकल दियाँ और सूर से बने जरा इन्हों का यह पहलू है कि कहानी सुनांदे भी इस तरीके नाल ने
लिखते भी इस तरीके नाल कि बंदे विच फर्दर यानी होर ज़्यादा तो ज़्यादा कहानी का शौक बढ़ता जाए। जो शौक की बेदारी है ये इन्हों का कमाल है। और जिस किसी साहब ने हमने कहा नहीं कि एक जगह पढ़ना तो मैं पढ़ते चला जाना और होर पढ़ते जावे इन दिया कहानियों के कहानियां ही सोनी हुई ने हर जुमले जगह कहानी है इन शख्सियत ही फी यही है जिस वे गलबात करते हैं भावें 15 मिनट की गल करते हैं भावें अद्धा घंटे की भावें घंटे की क्लास इन इर्द गिर्द एक जमघटा ही होंगे सी हर लफ्स इन उत्ते लोग सुन रहे होंगे सन उस महसूस हो रहे सन और सोच विचार के उत्ते मजबूर होंगे सन। मैं समझना कि यह जी एक काबिलियत है एक जरा एबिलिटी है एक किसी भी उस्ताद की बुनियाद है। एक कहानीकार के अलावा भी मैं समझना कि इन्हों सू देखना है कि एक कहानी के सू सिखा रहे होंगे ने कहानी के सू सिखा तो मुराद नहीं कि तुम फैक्ट दे रहे लेकिन तुम्हें ये मजबूर कर रहे हैं सोचन वाल खुद अपनी तहकीक वाल कुछ अपनी सोच वाल इन्हों का सब तो बड़ा कमाल है। इन्हों की कहानियों के भी देखोगे कि कोई भी पढ़ो तो अगो चार पाँच सवाल ही निकलते हैं कहानी इनका कोई कोई जवाब नहीं देती ये फर्दर फर्दर तू तजस तू होर अगला सोचने मजबूर करती है। तो बड़िया बड़िया वधाइया सर तुम होर भी इंशाल्लाह मिलेगी बहुत शुक्रिया। नैन सुख होरी तुहानू पता है कि इन्हों का किता प्रोफेशन जरा वकालत है तो जेडे वकीलों के जरा अपने इस शोबे चो जे सब तो दरीना जिन्हों के कुलीग भी और मित्र भी और चंगे गूढ़े यार भी असी उस उन्होंने मित्र नू बुला रहे हैं जो पाकिस्तान दे विच समझ लो कि वकीलों के लीडर समझे जाते हैं पाकिस्तान बार काउंसिल दे भी आगू रहे वाइस प्रेसिडेंट रहे लाहौर हाई कोर्ट के भी सदर रहे और इस वेले सब तो उगे एक नामी वकील जिन्होंने इंसानी हकों वास्ते भी और पाकिस्तान से कानून की बाला दस्ती और हकों वास्ते भी इन्होंने बड़ी वड्डी जदोजहद की है। तवारीख के भी चंगे वसों के रैतल के भी चंगे जाणू ने ते सूझवान ने साढ़े मित्र ने जनाब मान योग आबद साकी जी उन्होंने कहे कि वह आन नैन सुख जी बीना जी सोहरा सदफ ते सारे सज्जन बेली मित्र खालिद मलक जिहदा नाम नैन सुख रख्या गया ते नैन सुख बनन तो बाद जिहड़ी उन्हां दी तहरीर और जिहड़ी उन्हां दा यानी तखलीक साढ़े तक पहुँची मैं उहदा जो जो पढ़ के वेख्या ते उहदे विच अव्वल तो आखिर जी एक गल मैनूं लगी ना कि बड़ी जहरी और कुड़ित्तन नाला बंदा है बहुत जहर नाल भरिया होया है बहुत बड़ा गुस्सा है और गुस्सा मैनूं लगता है कि अपनी डिसइनहेरिटेंस का गुस्सा है वो गुस्सा और जहर जी ना डिसपोजेशन की असल दे विच अपने आप नूं महरूम महसूस करन दी जिहड़ी फीलिंग्स हैगियां ने कि जिहड़ी उहदी जिथों टुरदा अपने आप नूं टुरदा हड़प्पा तो मोहनजोदाड़ो तो ते फिर अपने 8-9 हज़ार साल की तारीख के मौजूद लम्हे दे विच आ के जदों अपने आप नूं बड़ा बेसरो सामान ते बड़ा फकीर मस्कीन देखदा है कि मेरी होर शायद तो मेरे कोल कोई नहीं रहे तो मैनू मेरी जबान तो भी महरूम किया जा रहा है तो मेरा ख्याल है वो उहदी जहर ते उहदी कुड़ित्तन जिहड़ी है वो उहदे उस एहसास की वजह तो है जिहड़ा 300 साल दे विच ज़्यादा गहरा होया 300 साल तो बाद 300 साल पहले तो काम शुरू होया जिहड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया जिहदे नाल कौमां बनाईआं गईआं उहनां कौमां लई फिर मुल्क बनाए गए उन्हां लोकां लई फिर जबाना बनाईआं गईआं फिर उन्हां जबाना विचों कुछ जबाना कौमी बनियां ते कुछ लोगों नूं कहा गया कि यह रीजनल लैंगुएजिस ने और पैरीफरी दे लैवल ते लिया के उहदा एक यानी रिडक्टिव ट्रीटमेंट ऑफ द लैंगुएजिस तुसीं कह सकते हो कि एक इक्तिसारी और जिहड़ा कसरी अंदाज दे नाल उहनूं वेख के ते फिर उहनां लोकां नूं मैं समझना उहनां दी जबान तो अपनी उहनां दे वसेब तो उन्होंने कल्चर तो उन्होंने महरूम करने की कोशिश की गई।
ते दूजी गल मैं ये वेखी है कि जिहड़ी तारीख इन्होंने इधरों उधरों लभ के बनाई है कितों सानू तो कुछ होर पढ़ाया जाता ना दरसी किताबों के विच ते टैक्स के विच और टैक्स के विच पढ़ाए गए खानदान नवाब मोसनल मुलक ते फलाना मुलक नहीं हो जिन्हां दे अगे टाइटल जे इंज दे लगे होंदे। अच्छा ये वो तो तारीख से सानू पढ़ाई गई उन्हां दरसगाहां दे विच टैक्स के थ्रू जिहड़ी झूठ नाल बनाई गई सी जिहड़ी एक यानी कलोनियल और इंपीरियल डिजाइन दे कॉन्टैक्स दे विच बनाई गई सी और उन्हां उस तरस ते ही उन्हां खानदाना नूं और उन्हां खानदाना दे रस्मों रिवाज नूं उन्हां दे उठण बैठण नूं भी साडे लई एक बड़ा ग्रैंजर दा बायस बना के साडे सामने पेश कीता गया और उहदे नाल साडे अंदर एहसास कमतरी भी आई है। असीं अपने आप नूं यकीनन उन्हां उस कल्चर उस जबान उस तहजीब के सामने जो रियासत दे नाल रली है और ताकत दे नाल रली है तो फिर असी अपने आप नूं बहुत ही निमाणा महसूस किया और उन्होंने मकसद भी यही सी कि इन्हों इन्ना को निमाणा महस बना दो ताकि ये अपनी होंद तो ही नाबर हो जाए अपनी होंद तो ही महरूम हो जाए। खालिद नैन सुख ने जिहड़ी वो तारीख लिखी है ना जिहड़ी तवारीख कढ़ी है लोगों कोलों मिल के पुछ के ते टैक्स तो बाहर जिहड़ी जमीन ते धरती नाल जुड़िया होया सच सी उन्हों अपनियां कहानियां ते नावलां दे विच लैके आया। ये मैं समझना सब तो वड्डा इहदा इहदी मेहरबानी ये वे कि इन्हें वो दरसी किताबां वाला झूठ किसी हद तक साढ़े जहनों तो खुरचण दा समान बनया है और असी अगों नवे राह सानू नज़र आने शुरू हो गए ने कि अगर इस तारीख है जिहड़ी खालिद ते नैन सुख ने लोगों नूं मिल मिल के पुछ पुछ के खानदानां दी हिस्टरी इलाकियां दी हिस्टरी एक बंदे वड्डे बंदियां दी हिस्टरी छोटे बंदियां दी हिस्टरी जिवें इन्हें लभ के बनाई है तो वह तो किन्नी सच्ची और किन्नी अपनी लगती है और इंज लगता कि जिवें मेरी तो तुहाडी गल हो रही है इस लुकाई की गल हो गई जिन्हों पीपल्स हिस्टरी कहा जाता है जिहड़ी अवामी तारीख जिन्हों कहा जाता जिन्हां नूं लुकाई की तारीख कहा जाता है। ये मैं समझना बहुत वड्डा काम सी जिहड़ा इन्हां ने पंजाबी ज़बान दे विच कीता है और इन्हां नूं मुबारक भी है कि चलो इन्हां नूं अवार्ड मिले है लेकिन अवार्ड तो उस जबान नूं मिले जिहदे विच खालिद मलक ने लिखे ये अवार्ड नैण सुख का नहीं हैगा ये सारे पंजाबियों का अवार्ड हैगा और ये साडे लई एक वड्याई की गल हैगी है कि साडी जबान दे विच लिखी जाण वाली तहरीर आलमी सतह ते एक्नोलेज हुई है और अवार्ड का मतलब भी यही होंगे कि तुहानूं रिकगनाइज किया जाता है तुहाडी रिकगनीशन होंगी है तुहाडे नाल तुहाडी काम की तुहाडी तखलीक की भी रिकगनीशन होंगी है तो जिहड़ा ये अवार्ड मिलना है अफजल साहिर इन्हां नूं उहदे विच्चों एक शाम इन्हां साडा बंदोबस्त करना है अकरम वड़ैच साहब बैठे ने तो उन्होंने भी बुलाना है उस शाम वास्ते। सो मैं बड़ा खुश हाँ सच्ची गल है मैं तो असी तो बड़ा सीखिया उंज भी एक बेली होण दे हवाले नाल भी इन्हां कोलों बड़ियां गल्लां सीखियां ने बड़ियां और इन्हां दीआं गल्लां सीख के ते थोड़ी थोड़ी अपनी गुलामी दी जिहड़ी एहसास है वह भी अपने अंदर पैदा होया और फिर उस गुलामी तो निजात दी भी ख्वाहिश पैदा हुई खालिद दीआं तहरीरां दे नाल ते खालिद दीआं गल्लां दे नाल ते मेरी दुआ है जी है कि ये पंजाबी एडी वड्डी यानी इंपैक्ट क्रिएट करने वाली जुबान बन जाए मुस्तकबिल दे विच कि उहदे फैज नाल साडे अंदर जिहड़ी गुलामी है साडे हड्डां विच जिहड़ी असी अपनी गुलामी बना ली है पता नहीं कित्थों बन गई तो किवें बन गई लेकिन आ पक्की गई है उस गुलामी तो किसी तरीके साडी जान छुट जाए और इस रियासत दे जबर दे नाल बनया होया डिस्कोर्स जिहड़ा है उहदी जिहड़ी डोमीनेंस है उहदा जिहड़ा कब्ज़ा हैगा उहनूं पंजाबी तोड़न विच कामयाब हो जाए और ये जिहड़े जिन्हां कोलों उत्थे जिन्हां कोल कोई डिग्रियां नहीं सी ना वह एक कमीशन बनया सी ते उस कमीशन दे विच सिर्फ बयान एक देंदे सन कि मैं उत्थे ग्रैजुएशन कीती सी अलीगढ़ तो वह एक बयान दी बुनियाद वह जिहड़ी डिग्रियां सन वह डिग्रियां तो साड़ियां लुटमार दे विच सड़ गईयां वह तो सारा कुछ बर्बाद हो गया। सो इस तरह आ के इत्थे रियासत ने
रियासत दे मरकजां उत्ते भी एक खास जबान दे हामल लोगां नूं जाली बयानां दी बुनियाद ते पिछले 70 साल तो कब्जा करके उन्हां नूं बिठाया है। और उन्हां दी भी ये कोशिश हैगी है कि किसे ये रीजनल लैंगुएज तौर पर प्रमोट करने की कोई इजाजत हैगी है, आईन दे विच लिखिया होया है। लेकिन एक कौम दी बोली दे तौर पर जिहड़े सब तो ज़्यादा मेजोरिटी विच ने इस नूं किते एक्नोलेज करन दी इस नूं जगह देण दी इस नूं मनण दे विच लगियां बहुत पीड़ां हुंदियां ने उहनां नूं। अल्लाह उहनां दीआं पीड़ां दा इलाज करे। ते नैन सुख जी तुसीं होर वधाइयां जोगे होवो ते जिन्नियां वधाइयां उन्नियां ही साडियां शामां। थैंक यू वैरी मच। क्या खूब गल। तो ही बुला बाबा बुला सरकार दा शेर याद आउंदा कि चस्सा च आख मन्ना क्यों डरना है इस सच पिछे तू तरना है सच सदा आबादी करना है सच वस्त अचंभा आईए ते गल रौले लोकां पाईए जेड़ी जी गल बंदे दी गल माड़े निमाणे दी गल या सच वाली गल जेड़ी रौले च पै गई उहदा नितारा करन वाले। जदों मैं इहनां दी किताब शहीद पढ़ रहा सी ते मैं मेरे वर्गा जिन्ने जोगा भी मैं हैगा हाँ हो सकदा कि किते किसी नुकरे च बैठा को माड़ा जिहा सच्चा होवां पर कंबणी आ जाती एक बारी। वो कहानी जिहड़ी इन्होंने लिखी है खास तौर पर अपने भरा भरा दे वक्त ते यकीन जाणो मैं सोच रहा सी कि इन्हां नूं जिउंदे किवें लगे फिरदे ने इस तरह दियां। अगर किसी नूं किताब और कहानी पढ़न दा नसीब हो जाए या मौका मिले तो वो खुद ही अंदाज़ा ला लेगा कि किस पद्धर दा किन्ने निडर हो के किन्ने धड़ल्ले नाल और किन्ना मतलब सिदक नाल इन्होंने वो कहानियां लिखियां ने और उस विच एक नाबर एक बागी एक सच्चा लोक पक्ष लोक हक और लोक सच और लोक भले ते लोकां दी आगाही ते पहरा देण वाला लिखारी नैन सुख जिहदे लई बहुत ज़्यादा ताड़ियां। और मैं उन्होंने कहांगा कि वो आण ते अपने मित्रां दा शुकराना भी करन ते अपने अपनी गल भी करन। सुगरा सदफ होरां ते तिलाक दी बहुत बहुत मेहरबानी कि उन्होंने मेरे टाहा इनाम जितने ते एडे सिदक ते चावां नाल इस वधाई इकट्ठ दा आर कीता इस सुख समय दे सद्दे ते जिहड़े सज्जन परौणे होए उन्हां नूं जी आयां नूं ते इस इकट्ठ दे प्रधान बिना जवाद ते चेचे परौणे आबसा की ते सारियां बुलारियां दी मैं दिलों कदर करना। मैनू ते मेरी लिखत नूं वड्याया गया सिफतां दियां इन्नियां सोटां होईयां कि हुण मैं इस प्यार नूं परतावां किवें। शुकराने दी चंगेर चों लफ्ज़ थुड़ गए मैं बोलां कि ते टाहां इनाम वालियां दी भी गल करनी इस वास्ते ज़रूरी है कि उन्हां भी जगत पद्धर ते एडे वड्डे इनाम दा प्रबंध कीता। ये मां बोली नहीं उन्हां दा मोह है ते वेखो जिहड़ा अवार्ड हुंदा है वो निरे पैसे ही नहीं हुंदे वो प्रेरणा है वो हलाशेरी है वो थापड़ा है वध तों वध ते वधिया तों वधिया लिखण लई। एक लिखारी अपनी मां बोली दी की सेवा कर सकता है यही कि वो प्रेम ना लिखे ते प्रेम कदी ना कदी जरूर भुगता है। सुचजे ते सुजाखे ढंग नाल लिखी लिखत लुकी नहीं रहिंदी दर्दमंदां दे सुखन मुहम्मद देण गवाही हालूं जिस पल्ले फुल बद्दे होवन आवे बास रुमालू।
ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਕੋਲ ਫੁੰਡਣ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਮਾਨਣ ਵਾਸਤੇ ਬਥੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਕੁਝ ਨਿੰਦਣ ਯੋਗ ਵੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਕਿੱਸੇ, ਭਾਵੇਂ ਨਾਭਰੀ ਦੀਆਂ ਵਾਰਾਂ, ਸਾਰੀ ਰਾਠਾਚਾਰੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਚੂੜੇ, ਚਮਾਰ, ਗਗੜੇ, ਸਾਂਸੀ, ਡੂਮ, ਕੰਮੀ, ਸੇਪੀ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦੇ। ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੰਝ ਜਿਵੇਂ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੇਹਸੀਅਤ ਮਹਿਮਾਨ ਅਦਾਕਾਰ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਥਾਵਿਆਂ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲਵਾਰਸ ਰੁਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਦਾਦ ਫਰਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਤਰਸ ਆਵੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਸਵੀਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵਿਰਸਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਵਿਰਸਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਖੁਰ ਭੁਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਅਤੇ ਖਾਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਬਿਮਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੁਰਾਕਾਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸਲ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਬਿਨਾਂ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਪਚਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲਾਂ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੈਕਟਰਸ ਹਨ, ਬਸੰਤਾ ਜੋਗੀ, ਮਾਈ ਲਾਖੀ, ਤਾਜ਼ੂ ਮਸੱਲੀ, ਰਸੂਲਾ ਮਾਛਣ, ਸਕੀਨਾ ਮੋਚਣ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰੈਕਟਰਸ ਹਨ ਉਹ ਨਥਾਵੇਂ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਯਾਦਾਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਦੂਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਤਰਸ ਕਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਉਸ਼ਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਾਣ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਮਾਣ ਸੁਣੇ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਭਾਂਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਖਾਣੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਉਹ ਹੀ ਵਜਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਸਾਜ਼ ਵੀ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ। ਇੰਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੀ ਮੈਂ ਲਿਖਣ ਯੋਗਾ ਹੋਇਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ। ਅਤੇ ਗੱਲ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਲਿਖੀ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਹ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਉਹੀ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਜਾਂ ਸੂਝ ਦਾ ਸਿੱਟਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮੁਖਬਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਸੁਣੀ ਸੀ ਸੰਗਤ 'ਚ, ਅਸਾਂ ਨਿੱਜੀ ਸੰਗਤ 'ਚ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਰੰਨਮ ਨਾਲ ਸੁਣੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਬੜਾ ਸੁਰੀਲਾ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗਾਉਂਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਸੱਚੀ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਦਰਦ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਾਈ ਜਾਣੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਘਰਦੇ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਘਰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਮੇਰਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ, ਮੇਰੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਾਉਂਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਸਹੀ, ਉਹ ਫਿਰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੰਨਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਘਰ 'ਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਸੁੱਝੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਨਜ਼ਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ, ਗਾਣਾ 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 ਹਾਂ ਠੀਕ, ਉਹ ਗਾਣਾ ਗਾਣਾ, ਉਹ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ। ਖਿਡਾਉਣਾ ਕੀਕਣ ਘੜੀਂਦਾ, ਚੀਕਨੀ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰੇਤ ਹਾਂ, ਚੜੀ ਚਨਾਹ ਵਿੱਚ ਪੱਕੇ ਘੜੇ 'ਤੇ ਸੋਹਣੀ ਘਮਿਆਰੀ ਤਰਦੀ, ਮੇਰੀ ਤੱਸੀ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਨਿਮਾਣੇ ਧੋਬੀਆਂ ਦੀ ਸੱਸੀ ਵੱਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਬਦਲਾਂ ਲਈ ਸਿੱਕਦੇ ਸਹਿਕਦੇ ਥਲਾਂ ਦੀਆਂ ਬੇਨਿਸ਼ਾਨ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮਨ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਗਵਾਚੀ, ਜਿਹਦਾ ਪੁੰਨੂ ਯਰਗਮਾਲ ਹੋਇਆ, ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਨਕਾਬ ਪੋਸ਼ ਊਠਾਂ ਦੇ ਅਸਵਾਰ, ਗਵਾਂਢੀ ਆਬਾਦਕਾਰ ਬਲੋਚ ਨਹੀਂ ਅਰਬ ਕਜ਼ਾਕ ਨਿਕਲੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਲਸ਼ਕਰੀ ਲਟੇਰੇ, ਤਵਾਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮੰਗਦੇ
जमांदरू इश्क तू तौबा। मेरी रुलदी फिरदी रूह नू जन्नत दी ओ हूर बन के दायमी करस्ती मंजूर नहीं, जड़ी जिनसी गुड्डी दे जिसम नाल शराबे ते हूर पी के अयाश मुत्तकी खेड दे। भावें जबरी जना लई हमले दौरान सदा सुहागण सुंदर देवी फतह दे नारियां विच बेइज्जत होके मिसमार होई, ते शरी शोर अजाबां दी ताड़वी तुपे खिंड गई। इंज जगदी जिउंदी सुरख ढेरी उत्ते मुर्दा सबज गुलाफ चढ़िया, खड़ौना की कणकड़ीं दा चीकनी मिट्टी नहीं मैं रेत हाँ। है ना, वो इजाजत भी मिल गई सी, हालांकि घरों इजाजत मिल गई है। अच्छा नहीं ठीक हो गया, लो जी लो जी हुण हरसुख जिन्हां ना जो अदारा बनाया उत्थों पता लगता है कि हर दा रब्बी भी ते हर हर दा भी जिहड़ा सुख है उहदे लई इन्हां ने इक अदारा बनाया। नाल जस्टिस जवाद खाजा जी इन्हां दे संगी ते बड़ी सुरंगली कलाकारा ने गायका ने, ते जरा हर सखियां वो जिहड़ियां रल के सखियां गाउंदियां ने जिवें नच के यार भी मनाउंदियां ने, ते उहनां सखियां दी रकान ते साडी अज प्रधान ने सानूं सारे माण नाल सारी मुहब्बत नाल मोहतरमा बीना जवाब जी होरां नूं कहांगा कि वह अपनी प्रधानगी दे कुछ बोल साडे नाल सांझे करन। साडियां सारिआं दीआं ताड़ियां जी भरपूर कर। क्योंकि मैं ना बोलन जोगी हाँ, मैंने मेरी जबान जड़ी है ना बहुत घट हैगी है, यानी कि असी को मैं लिखी पढ़ी नहीं। हाँ समझ आई है ना, मेरा लिखी पढ़त कुछ होर सी, जबान नहीं सी ठीक है ना। नहीं असी गाने रहे असल विच हर सखियां दा इन्हां ने जिक्र किया है ना, मैनू लगता है कि वह जिहड़े साडे बजुर्गां दे कलाम हैगे ने वह इन्ने कु गहरे इन्ने कु वड्डे ने कि असी चाहे 100 साल भी गाईए ना तो उन्हां दी हकीकत जिहड़ी है घट नहीं होंदी वधदी जांदी है। तो मैं तुहाडे वास्ते क्योंकि मैनू हर वेले आई हुंदा है कि नैन सुख ते मैं इंशाल्लाह इन्हां दी कोशिश करांगी कि इन्हां दी किताब मैं कोई मैनू पढ़ के सुनावे। यह जिहड़ी कहानी सुनाई सी ना इन्हां ने बड़ी बहुत खूबसूरत जबान सी, यानी इस तरह की खूबसूरत जबान असी ते नहीं यानी नेड़े भी नहीं फड़क सकते ना। ते हुण मैं तुहानू तुहाडे वास्ते नज़र की करनी आ, या तो हो जाए माधो लाल हुसैन दा कलाम है ओ ही हो जाए ठीक है, तो वो मेरा बहुत फेवरेट हैगा, यानी कि उहदे विच मैं लगता कि कूजे विच समुंदर उन्होंने बन छड़े है। रबा मेरे हाल दा महरम तू, रबा मेरे हाल दा महरम तू, अंदर तू है बाहर तू, तू अंदर तू है बाहर तू है, रोम रोम विच तू रबा, रोम रोम विच तू रबा मेरे हाल दा
महरम तू है ताना तू है बाना बाना तू है ताना तू है बाना सब कुछ मेरा तू रबा सब कुछ मेरा तू रबा मेरे हाल दा महरम तू कहे हुसैन फकीर निमाना निमाना कहे हुसैन फकीर निमाना मैं नहीं सब तू रब्बा मैं नहीं सब तू रब्बा मेरे हाल दा महरम मेरा पैगाम हैगा जिहड़ा हज़रत शाह हुसैन ने किया हैगा वो कहिंदा मैं नहीं सब तू मैं केड़ी है ऐ तू केड़ा है ऐ की कह रहे हैं तू कित्थे गए दिल विच मंदर ढा दे मस्जिद ढा दे जो कुछ टेंदा पर किसी दा दिल ना टावी रब दिलां विच रहिंदा ऐ अगर साड़ी पंजाब विच पंजाबी जबान का कलाम स्कूल स्कूल विच सिखाया जावे ते बच्चा जड़ा आज नहीं समझेगा कल ते समझेगा की है साड़ी पंजाबी जबान विच है ना है सारा कलाम बुल्ले शाह की कहंदा है पढ़ पढ़ आलम फाजल होयो कदी अपने आप नू पढ़िया ही नहीं जा जा वड़ना मंदिर मसीती कदी मन अपने विच वड़िया ही नहीं एवें रोज़ शैतान ना लड़ना है तू नहीं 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 कदी नस अपने ना लड़िया ही नहीं बुल्ला शाह आसमान ही उड़ दियाँ फड़ना है जिहड़ा घर बैठा उन्हू फड़िया ही नहीं तो घर कौन बैठा इत्थे घर ऐ घर विच ओही बैठा दे आपे माँ आपे बच्चा आपे रिंद आपे शराब आपे कूजा है हर बुजुर्ग ने एक ही कलाम एक ही मैसेज पहुँचाया है अगर असी समझ जाइए साड़ी सेल्फ अवेयरनेस अपने आप नू जिसने अपने आप को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना तो अगर असी पहचानी अपने आप नू सानू एजुकेशन की लोड़ नहीं हैगी भाई सानू वन टू करन की लोड़ नहीं हैगी सानू अपने आप दी समझ चाहिदी है असी कौन हैगे आ सानू अपना आप पहचानना है साढ़े सारे जिहड़े किस्से दर्द दर्दनाक हैगे ने ना जिहड़ा अजकल हो रहा है इस मुल्क दे विच जिहड़ा इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान हैगा ते इस्लाम कित्थे गए अरे एजुकेशन भी तुसी बच्चियां नू सिखाया ही नहीं साडा कलाम की हैगे ने साड़ी मार्फत की हैगी साड़ी हकीकत की हैगी है साडा पैगाम की हैगा है ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਵਿਖਾਇਆ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਗਫਲਤ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬੇ ਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪੈਦਾ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਸਾਂ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਨਾ ਬਗੈਰ ਮਕਸਦ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਹੈ ਵਨਨੈਸ ਵਾਦਤ ਅਲ ਵਜੂਦ ਉਹਦਾ ਪੈਗਾਮ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਉਹ ਬਲੈਸਫਮੀ ਲਾਅ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਫਲਾਂ ਹੈਗਾ ਉਹਨੇ ਫਲਾਂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਕੋਈ ਤਰੀਕੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈਗਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਤੋਂ ਬਿਨਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ
अपने अपनी थां ते अपने उत्ते काम करो, अपने अपने उत्ते काम करो, ते इंशाल्लाह जिस वेले अंदरों रोशनी निकलेगी तुहानू कोई स्कूल दी लोड़ नहीं हैगी, तुहानू कित्थे जाण दी लोड़ नहीं हैगी सिखण वास्ते, यूनिवर्सिटियां जाण डिग्रियां लैण वास्ते कोई इत्थे पैदा नहीं होया सी, एक कोई डिग्री हैगी है वह कोई कर ही नहीं रहा। कि डिग्री हैगी तुहाडे अंदर जिहड़ी रूह हैगी है ना, जी कॉन्शियसनेस हैगी है, वही तो एक डिग्री हैगी है, वही तो लैके जानी है। मेहरबानी, थोड़ा शुक्रिया, तो बहुत शुक्रिया, सब का बहुत शुक्रिया। सलामत रहो और चाय ली और नीचे तशरीफ लै जाओ, सलामत रहो, बहुत शुक्रिया। एक ग्रुप फोटो अं बना लें, थोड़ा।